Nanada hormat singa perdana saudara jenab Dr. Abdullahi Barusak ke arah BSO na nosna sado pada panchayat chairman Rainbow ka Aino nata student organization na Maujuda chairman Khwaja Nazija na guzarish ke wa ki stage apare tena nishiste samba Chairman Wahid sahab na marat Chairman Wahid sahab nosna sado nama dostan ya nama panchis ka BSO na chairman masune wana khwaj de stage apare Nowadays, का भी सुना चेयरमैन मसूनी और स्टेज आ गए दाकर को बी दस बंदी दाकर को चेयरमैन है जहां बलू चल दस बंदी है संयता पहलुना का इंडिया यजी को प्रोग्राम से आया के दाड़ा पूरी चेयरमैन खैरबश बलू चल गुजारिश के वक्त स्टेज आ गए थे ना निशा मारी सभा गुजारिश की हुई कि उस चीज पर ये तीन अनिश्चित से सवाल जी मैं मारे डॉक्टर अब्दुल्ली बलूच साहबान दस आरा के बलूची कौमी तरह ने खालिक उस्ताद अब्दुल मजीद मिसिंग पर्सन गुशक भी
حاضر سے سنگت امی قومی جو دے حصہ ہاں ایدو سے سنگتانا سلام اور تا قیامت میو شمی قومی جدو جہدہ قومی تحریکہ ہاں ہمیشہ زندگ بھی کہ ہائی آرہ بلوچ قوم آرہ یک ہنچیں توفہ داتا ہے یک ہنچیں ہپروچ داتا ہے یک ہنچیں ویژن داتا ہے یک ہنچیں موڈ آف سٹرگل داتا ہے کہ ہائی وجہ آچھے مرچی آتک بلوچ قوم گونوتی سرزمین گونوتی قومی تحریک گونوتی زند اور گونوتی زندہ معاملات ہاں پرجوش اندازہ دھیمہ برگایاں ہمرچی پروگرام عبد المجید گوادری صاحب تازیتی ریفرنس سے بلے ہائی گون بھازیں اہم ایشوز استا کہ ماں ہے چیزا اے ضرورتا محسوس کرتا کہ بلوچستان قیادت بلو سٹوڈنٹس آرگنائزیشن ہما سنگت کے ہا بلو سٹوڈنٹس آرگنائزیشن سروک بوتگا ہما سنگت کی مرچی مہی درمیانہ نیستا کہ ہا بی ایس او اے چیئرمین بوتگا واج مولا وش صاحب چیئرمین غلام احمد صاحب چیئرمین ایوب جتک صاحب چیئرمین رازق بکٹی صاحب چیئرمین خیر جان بلوچ صاحب چیئرمین شہید حبیب جالب صاحب چیئرمین ڈاکٹر یاسین صاحب ہمرچیا تک ہرچی کے سنگت موجود ہیں ماں ہی ضرورت محسوس کرتا کہ بنیادی طور بلوچ قومی سیاست ہے نہ صرف سروک ہمیں بوتگا بلکہ بلو سٹوڈنٹس آرگنائزیشن اما آرگنائزیشن دنیا تہا کہ ہائیا قوم واسطہ نہ صرف لیڈرشپ داتا بلکہ قوم واسطہ یک شعوری و فکری جدوجہد راہ ہموار کرتا ہے تمرچی پروگرام میں ٹہائے نہ گئے بنیادی مقصد ایشت کہ استاد عبد المجید گوادر یہ ہر کجام کنٹریبیوشن بوتا ہے ہاں درستیں بی ایس او اے چیئرمین اور ایکس کیڈر سرا لازم ہے کہ ماں نہ صرف آئیہ یاد بکنا بلکہ آئی اہمیت و حیثیت تھا وطی سوسائٹی تھا وطی نوجوان آنا وطی سنگت آنا بغشاں تاکہ ہاؤ کے وقت تھا میں قوم اور میں نوجوان سرپند بیبان کہ قوم و قومی جدوجہد تہا کئی چھ حیثیت بوتا ہے اور ہائی علاوہ ہنچو کہ شما گندہ گئیں کہ مرچی بلوچستانی تہا ہڑو جنجال چنکساں ہم نو ہمارے صورتحال چھے سوشل اینڈ پولیٹیکل سٹرکچرنگ اینڈ کمپوزیشن سٹیٹس چھے بوتا ہے مشکلات وہ مسائل چنکساں اور ایشانی حل مارگوں چھیں نیشنل ریجنل اور انٹرنیشنل اما کی صورتحالے آیا ماں ہمائیا اے وقتا یا ہاؤ کے وقتا فیس کرت کنا یا نہ کنا بنیادی خاکہ اے پروگرام ایش ہیں اور ماں درستیں سنگت میں واسطہ قابل احترامہ درستان چھے دسبندیوں کنا کہ اے ایک صرف پولیٹیکل پروگرام میں نئے میں واسطہ درست سنگت درست پولیٹیکل پارٹیز درست پولیٹیکل آرگنائزیشنز قابل احترامہ ہر کیسے وطی ذاتی موقف ہے ذاتی اپینین ہے ماں قصے سرا تنقید نہ کنا بھلے ماں یک کانسٹرکٹیو پوزیشن واسطہ شما کلیئر اندازہ بدہ ہے کہ آئی تہا پارٹی ایفیلیشن باید گندگ میں بھی آئی تہا قومی ایفیلیشن گندگ میں بھی تو ہمیں پروگرام بنیادی خاک ہے اور من امید دارا کہ درست سنگت یک پوزیٹیو اپروچ اگوں اے پروگرام دیما برا اور ہنو کیسے ماں نمرا ریکویسٹ کنا کہ وطی پروگرام دیما بھی برے اے بنیادی خاکہ اور بنیادی
تعارفی سٹرکچر ات کہ سنگت تاکہ درست سنگت تنا کلیئر بھی اور شمی زینہ ہو کلیئر بھی کہ مئی کستے بنیادی مقصد ایش بتا. تھینک یو. زر ہے خطرے میں, حقیقت میں جو رہزن ہے وہی رہبر ہے خطرے میں, اگر ہے خطرے میں وہ دانشور ہے خطرے میں. اگر تشو آئیں اور اپنے الفاظ کا آپ سے پانی سو سال وپائے, میری زمین پر ایک کٹورا پانی سو سال وپائے, آؤ ہم بھی پیاس بجھائیں زندگیوں کا سودا کر لیں. پلانچے پیش مسنگتانی منتوارا سنگتا ارنگے پروگرامی اڑداتا ابھی سوئے سنگتانا یکجا کتا چونکہ منا ذمہ داری دیا گتا کہ عبد المجید گوادری سرا پیپر ہی نوشتہ کرنے گی ماما پیپرا دی مائی کا نام. اس سے بڑھ کر آج خوشی کی بات کوئی نہیں کہ بلوچستان کا ماضی آل اور مستقبل اکٹھا اور ایک ساتھ برا زمانے میں پل ہیں. جن دوستوں کی یہ کاوش ہے اللہ پاک ان کا حفاظت کرے. 1920, 1926 اور پھر 1937 کی بلوچ جدوجہد کا منبع اور مقصد یہی رہا ہے کہ بلوچ کا دانشور ادیب شاعر سیاستدان ایک پلیٹ فارم پر متحد ہو کر بلوچ عاقبت کے سنوارنے کاروان میں شامل ہو کر روان دوا رہے ہیں. اور یہی فکر و خیال اور مقصد مراد جناب استاد عبد المجید گوادری کا رہا ہے. یہی عبد المجید گوادری کے شاعری کا مرکزی خیال بھی ہے کہ وہ بلوچ قوم اپنی جوہد مسلسل کے لیے یکجا و اتفاق دیکھنے کا متمنی ہے. مدام عمان نبیت مرچاں مجیدہ, مدام عمان نبیت مرچاں مجیدہ گلی دیوان بھی دس برادلانی. بلوچ زبان میں عبد المجید گوادری کا نام ان تخلیق کاروں میں شامل ہے جنہوں نے اپنی تخلیقات کی بنیاد وطن دوستی و قوم پرستی کی عطا کردہ سیاسی شعور پر رکھی. اور اس کی بصیرت اس کے مشہور شاعر چکتی بلوچانی ماں چکتی بلوچانی میں نظر آتا ہے. سیاسی اور سماجی اشعار لکھتے ہوئے بھی انہوں نے ہمیشہ اپنے اشعار میں پنی اور جمالیاتی تقاضوں کو مد نظر رکھا. مجید کی آواز اپنے اصول اور روایت سے اپنا رشتہ استوار رکھنے کے ساتھ ساتھ اپنی جذباتی خوبصورتی کی وجہ سے بہت توجہ کھینچنے کی والی ہے. چتور وش و شرط میں تگ مے کل لگ, چتور وش و شرنت میں تگ مے کل لگ چنالانی ساہے.
کو کدارہ منافقت کے ذریعے مزید تقسیم کے مراحل سے گزارنے کی صحیح بند کی جائے۔ ہو سکتا ہے بلوچ قوم کی مستقبل کی قیادت ایم بی ایس او اور بلوچ سمیت بلوچ سیاسی تحریک اور سیاسی تاریخ کی لیگیسی کو آگے بڑھاتے ہوئے اس کو اپنے مستقبل کی حلالت پرتا تو چلی کی بحریہ صدر الاندا کی حکومت کے خلاف بغاوت کر دیتی ہے، جس میں فوج بھی شریک ہوتی ہے۔ لیوانڈے کے صدارتی عمل محل پہ گولے بازی نتیجے میں ابولا نظرہ جو نف صدی کی طویل عوامی جادوجہد کو ضائع ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں۔ آج یہاں بیٹھے ہمارے تمام دوست سیاست ضائع ہوتے دیکھ لیں، اس پہ سوچنے کی ضرورت ہے، عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ نداتا دوستی دے خیسن دتر تو پانی بٹا تے رنگ کرے دے، وقتا برم نہ دنا لٹنگا باغ نیپا، وقتا برم نہ دنا لٹنگا۔ تنگ کے لیے اپنی جانیں قربان کی جو آج بھی تاریخ میں زندہ ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ آج کے دن کی مناسبت سے استاد عبد المجید گوادری کو خراج عقیدت پیش کرتا ہوں۔ اس کی طویل جد وجہد، سوچ، فکر، اس کی شاعری، اس کے الفاظ، اور خصوصاً بی ایس او کے لیے جو ترانہ اس نے لکھا، قومی ترانہ بھی ہم کہتے ہیں، ان کی تمام قربانیوں کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ اسٹیج پر بیٹھے ہوئے بی ایس او کے سابق چیئرمین، موجودہ چیئرمین، اور یہاں موجود بی ایس او کے مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے میرے محترم ساتھیوں، بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ کافی وقت بعد تمام بی ایس او کی قیادت جو مختلف ادوار میں انہوں نے قیادت کی ہے، مختلف وقت و حالات میں بلوچستان کی جو سیاسی صورت حال بدلتی رہی ہے، ان دورانیوں سے وہ گزرتے ہوئے پریکٹیکلی بلوچستان کی تحریک کا باقاعدہ حصہ رہے ہیں۔ اس دورانیے میں ان کی قربانیاں، ان کی جد و جہد، ان کی جو خیالات ہے، ان کی سوچ ہے، آج ہمیں سننے کو ملے۔ اس جگہ تک پہنچنے کے بعد ہماری سوچ، ہماری فکر، مطلب لازماً دانستہ مطلب اتنی مضبوط ہوگی، اتنی وسیع ہوگی کہ ہمیں برداشت کرنے کی بھی اس میں صلاحیت ہونی چاہیے۔ ہمیں اگر کہیں نہ کہیں حد تک کوئی پلیٹ فارم نہیں، میں اپنے سینئر سے، اپنے جو میرے سابق چیئرمین بیٹھے ہوئے ہیں، میں طریقے سے آگے لے جانا، اس میں سابق جو میرے سینئر بیٹھے جوان خصوصاً بلوچ قوم کو، اور میں بی ایس او جس طرح تقسیم ہے اس کے سو کے نام سے ہم لوگ زیادہ تقسیم تھے، آج تو مختلف بلوچ اسٹوڈنٹس کے نام سے مختلف تنظیمیں بنی۔ یقیناً دنیا میں جتنی تحریکیں چلی ہیں، دنیا میں تحریکوں کی کامیابی کی وجہ بھی احتیاط، کیونکہ ہم نے جس طرح نقصانات اٹھائے ہیں، جس طرح تقسیم در تقسیم نہیں ہوں گے، متحد ہوں گے، تو متحد ہونے کے بعد ہم نے کی میں نے ایک پہل کی ہے، اسی طرح بلوچ قوم کو بھی ایک پلیٹ فارم پہ لانے کے لیے وہ کردار ادا کرے۔ باقی امر است خاخر کنا الپ پا کہ ہر لاش کفن تو ان ہوار خی سنے۔ داس اسٹیج چیئرمین جاوید بلوچ انوائٹ کی وقت کیوں برے تین اسپیچ نم تن ڈلیور کے چک کی بلوچانی اینونا دا شرف مندنگا مجلس سر، صدر مجلس بانی بی ایس او ڈاکٹر عبداللہ بلوچ صاحب، مہمان خاص چیئرمین معین خان بلوچ صاحب، اور توار اسٹیجا تو لوگ بی ایس او نا سابق چیئرمین اک اور موجودہ چیئرمین اک داڑے تو لوگ سیاسی سوچ تہو کو، سیاسی زان تہو کا سنگت تاک، علم و دانش اور قلم تو واسطے تکھو کا سنگت تک کلم مست یہ چیئرمین واحد
और तवार चेयरमैन आसे फेलो संगत आते खराज तहसीन पेश के वे कि बाजोरी अम्पद और तवार उस्ताद मजीद ग्वादरी क्याराना कलम हम पेशम मरो किंगा अमु तराने कैन बलूचिस्तान ना दुनिया ना अर कोनटी शिनाख जोड़ मसुनी क्यों न रेलत हम पद दा प्रोग्राम ने निकाद करेर और ननी साबिके बी एस ओ न क्यादत थी मुख्तलिफ ख्याल तथन मुझ कर इसासे जतूल फिर ताकि नन एनो ना द जदीदिंगा सदी थी हमें मुतकुनिंगा और पुस्कुनिंगा हमो सियासी माहौल ना मुवाजने के न और ऐनो न आलाता थे दरों ना मुकाबले तिखिन कहनो बलूचिस्तान या बलूच न मसलक ज़्यादा सुरे या दरो ज़्यादा सुरे उस्ताद मजीद ग्वादरी ना अरा नज़्म चुक की बलूचानी तू ही समझे वे क्यों ऐसे अंदो अमल असा बस शायद ओटे में सही फैस चेयरमैन है सीईओ ना बाकायदे डिग्री कॉलेज यूनिवर्सिटी बसुट लेकिन ओटे में असिन हम पेन दुनिया से टखता महसूसन कि द बलोची द बस तू इदा गड़ाए खनाट कि ना जंग आस्टला तजी है शुरू मस ना सर्कल अक पिन्नार सर्कल अक पिन्निंग बत तवज्जो हासिल मतव और दारा टीम एनो असूलम खत्म मसुने नजरियम खत्म मसुने एनो कुल गड़ा मसलियत न शिकार मसुने तो मैं चेयरमैन तू लोगों को माजरत का बीएसओ मसलियत न शिकार मसुने क्यों थे ना प्लेटफार्म नने तो गनोक जोड़ मसुन कौमिया की खुदरादियत नहीं थी करे एनो कौमी अक खुदरादियत तराड़ी सलो की एनो कौमी अक खुदरादियत यरा जगह सली का सेल का चेंज बनेंगे थी कना टोटल सो चंदा देख बी एस ओ अनल कना उड़न सवाल सरे की मुख्तलिफ अशकालट ओ नहीं क्या आदत थी बलोच कौम या बलोच प्लेटफार्म तकसीम मरीसा बसुनो या खालिस्तन अम ओदा का जंग से सरा दास समाज या द कौमी अमिश तकसीम ने शिकार करीसा बसुन और तकसीम करीसा टी हो कहनो बलोच ना या बलोचिस्तान नरा रिवायत तक मसख मनिंगटू इंतहाई मसख मनिंगटू ओ नजिया का ना खंत तर्रीन सब बनती थे ना मुस्तकबिल खंत तर करें यही दा समझान उठ कि अरा जगह ई रसिंगान उठ रश्मि को कारिम खनाफ वक्त वी सी चाहे ओ ना इंतजामी चाहे बलोच ना चुनाए अखर तजरीले थे कनिंगे अखस बलोच ना रिवायती मसख कनिंगे ओड़ का ना खंग तर रो लेकिन अराठे में जिद्दोजहद मरिक तो गुड़ा नर अमोड़ सोच चस्के ने केदा से प्लेटफार्म बस सुनी नने मोकस रसेंगिंगी नन क्या खोज गुंजाइश बी एस ओ पैदा करेनी दा से नन का गुड़ा बी एस ओ नजिए सौदाए खले ने और थे ना चूंका मसला तंगिद रहेंगे ना रोक पद बी एस ओ चाहे उन्हें कारिम चाहे उन्हें एहतजाज चाहे उन्हें जिद्दोजहद उद यकीन खाने तो दा ऐनु समाज ना कुल्ला भल्ला ये समझे तकलीफ देंगे अमल दादी की खना यूथ मुंतशरी खना नौजवान मुंतशरी और नना 2500 स्टूडेंट गायब मत सुनो असिन से जर्सी ना माहौल सी तो सवाल दा हम कौमी हक की खुदरादियत नंबर एक ओ दे गुड़ा ना मौजूदा मुशर्रफ ना दौर अंतिफन दा हमें तसलसल बनेंगे थी ओ तसलसल अरा नारा या अरा आईनी अमेंडमेंट थी बी एस ओ ना प्लेटफार्म आई ने सकर तो दा सवाल ना जवाब हमो संगत तक बाय दे बेहतर अंदाजे थे कि कौमी हक की खुदरादियत ना सवाल ले गुर्जा तो करे कौमी या की खुदरादियत ना सवाल ले आई नहीं से तो करीर लेकिन नन कोनिंगा नादान थी जज्बाती जरूर थी सुर लेकिन ओ कबत कसर ही बंद कर ननी कसर थी तबस ओड़न दे थबाई ना माहौल पैदा मस क्यारा संगत का इनु सरकलक जैनक सोचक बंद मसूर ओड़न पत कसे सुजिंग टलव की अंत की तोड़न बल्लो तंजीम ना या सियासत नजिया बलोच ना बल्लो असर स्तमा और अमो सियासत ना आइनोम अंदाजा दादी की डॉक्टर अल्लाह नजर ना मुकाबले कुद्दूस बिजनजो वजीर अल्लाह कनेंगे सिर्फ द बी एस ओ ना किरदार है उनकी अल्लाह नजर और कुद्दूस बिजनजो नजिया कि अगर मसलियत इकतदार अगर नना जरिया निजात तस सके तो बायदे गोड़ा कौमी खुदरादियत सवाल लिख परोस उन इस्लामाबाद ना खुशनुदी थी कि हासिल कनिंग की नन थे ना अमोठे में तंजीमी डांचा बात द गड़ा मैं अमीन बलोचन ख्वास के स्टेज भरे और तेना स्पीच डिलीवर के स्टेट सेक्रेटरी साहब स्टेज पे बैठे हुए बलोच स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन के साबिक चेयरमैन अजीम सियासतदान डॉक्टर अब्दुल अली बलोच साहब मुइम खान बलोच साहब बीएसओ के साबिक व मौजूदा मरकजी कैडर इस मुख्तसर सी दीवान में मौजूद बीएसओ के हथियार से तराशे हुए दोस्तों और साथियों असबिक
وصف روایت مختصراً لب کشائی کرنے سے پہلے شہداء بلوچستان دنیا کے تمام شہداء کو سرخ سلام پیش کرتا ہوں جنہوں نے قومی نابرابری، اپنی سائل و وسائل کی تحفظ، اپنی سرزمین کی تحفظ، اپنی ننگ و ناموس کی تحفظ کے لیے اپنی قیمتی جانیں قربان کر دیں۔ میں کوشش کروں گا جامع اور موٹی الفاظ میں ان کی اشعار کو جو ایک قومی ترانے کی شکل میں بلوچ قوم کو دیا، اس کو سراہوں گا۔ باقی دوست اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے ہیں، ایک لمبی ڈسکشن مجھے کرنی تھی لیکن وقت کو بھی دیکھنا ہوگا۔ آپ تمام دوستوں کا شکریہ، چیئرمین آصف صاحب کا، چیئرمین واحد صاحب کا، ان کے ساتھ میں نے پولیٹکس کی ہے، سیاست کی ہے، چیئرمین مالک بلوچ بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے ساتھ آج ذاتی وابستگی نہیں، ایک سوچ اور ایک فکر کے تحت ہم اپنے لیڈران کا، اپنی کیڈر کا ذکر یہاں کر رہے ہیں۔ آپ تمام دوستوں کا شکریہ، بڑی مہربانی کہ آپ نے سنگتس کو سار نہ زورا ورے مستے گنوں کے عشق اٹی ترندے او بے ات خود سرے مرگان زندان بے سما ارزان و بالا ترے شکرا سے شہباز سے گٹھو گراتا شاہ پرے برزا تلاران شمتے آنتیں کنگ گدانس بش کرے دیس خنا او کاٹما ایرگ اور گرو کو جم مرے زندان کارے مسلوٹ کولس بلوچی یو کرے شاغا نگاہ سنگتا مونا تینا مونے تینا برزا کرے دے پائے شہرس متکنو پابو سرونزی اے برے سازے خلے او متکنا اینو ننے دے دی گرے پگ نوا وارس برے۔ دا کا پدی دس بندی کے وے بی ایس سونا صاحب کا چیئرمین خواجہ محی الدین بلوچان اوبر اسٹیج آتے نا خطاب کے ولے خطاب ہم بوشت اتنا تمام نے دڑکنے ان کو زبان ملی تو امی پہ برس پڑے۔ آج کے اس پرمیر شیرین خوبصورت میرے نظریہ فکر سے تعلق رکھنے والے دوستوں کے ساتھ بی ایس او کے سابقہ قیادت جو میرے رہنما بھی ہے، میرے مدبر بھی ہے، میرے استاد بھی ہے، جن سے میں نے سیکھا ہے اور آپ سب کو اسے سیکھنا ہے، ان سب کو یکجا کرنے پر میں چیئرمین آصف بلوچ، چیئرمین واحد بلوچ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ ساتھ میں اگر میں شہداء بلوچستان کو خراج عقیدت پیش نہ کروں، میں ان ہزاروں نوجوانوں کو خراج عقیدت پیش نہ کروں جنہوں نے اپنے لہو سے ہماری گل زمین، ہماری قومی امنیت، ہماری قومی سوچ کو پروان چڑھایا،
शायद ये इस महफिल के साथ ज्यादती होगी, और मैं अगर भूल जाऊं उन दोस्तों को जो हमारे और आपके सफ़ों में थे, वो हमारे और आपके साथ कौमी जदोजहद का हिस्सा थे, वो आज न जाने मिसिंग पर्सन के नाम पर कौन कौन से काल कोठड़ियों में हैं, किस किस के हाथों में हैं, कहाँ कहाँ पे रोज रोज वो शहीद हो रहे हैं। अगर हम हमको खराज तहसीन पेश न करें, ये भी एक ज्यादती होगी। और मैं अगर भूल जाऊं माचुक के बलोचानी के मौजिद उस्ताद अब्दुल मजीद ग्वादरी को, किसी शख्स की महफूज नहीं अब तो अपने ही निगहबान, डंके की चोट पे जालिम को बुरा कहती हूँ, मुझे सूली से न जिंदानों से डर लगता है। अब मैं चेयरमैन और हमारे आज इस तकरीब के एजाजी मेहमान इंतहाई काबिल एहतराम डॉक्टर कूर खान बलूच साहब और बीएसओ के साबिका, मैं नहीं कहना चाहूँगा इंस्टीट्यूशन और ऑर्गेनाइजेशन जब क़यादत मुहैया करती है तो वो क़यादत ताहयात चलती रहती है। मेरे सारे काबिल एहतराम दोस्त और आज की महफिल में तशरीफ़ फरमा मुख्तलिफ मकतबा फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले प्यारे भाइयों, ज़रूरत हमने महसूस नहीं की इस बात की, ये ज़रूरत नहीं थी बल्कि ये हक था कि हम उस्ताद अब्दुल मजीद ग्वादरी को ना सिर्फ एक ताज़ियती रेफरेंस से नवाजें बल्कि उनकी शख्सियत की उस पहलू को कि जिसकी तवसुत से आज बलूच कौम के पास एक विजन है, बलूच कौम के पास एक अप्रोच है, बलूच कौम के पॉलिटिकल एंड सोशल पिलर्स मजबूत अंदाज में खड़े हैं, वाकईतन उसी शख्सियत का एहसान है हमारे ऊपर। और साथ में बहुत सारे हकायक को लेता चलूं तो आज जो हमारा समाजी हैसियत है, जो हमारा पॉलिटिकल स्टेटस है, उसमें शायद बहुत सारे चैलेंजेस हों जिनको मैं शायद गिनवा भी ना सकूं, लेकिन ये है कैटेगोरिकली हमने चंद ऐसे चैलेंजेस को सामने रखना होगा प्रेजेंट सिचुएशन में और आने वाले दिनों में कि हम उनको एड्रेस कर पाए। सबसे पहला चैलेंज कि हमने पॉलिटिक्स आइडियोलॉजिकल बेसिस पर शुरू किया था, आइडियोलॉजी की बुनियाद पर हम सियासत करते थे, लेकिन सियासत एक बिजनेस बन गई, ये सबसे बड़ा चैलेंज है। सियासत के बिजनेस होने के साथ साथ एक और खतरनाक मोड़ आया कि हम बलूचिस्तान वॉर जोन बन गए, अब वॉर बिजनेस हो रही है। ये दूसरा बड़ा चैलेंज है कौम के लिए, हमारी समाज के लिए, हमारी तारीख के लिए, हमारी सकाफत के लिए और हमारी मुस्तकबिल के लिए। मैं इस डिबेट में बिल्कुल भी नहीं जाना चाहूँगा कि हमारे वसाइल लूटे जा रहे हैं या हम अपने वसाइल खुद लुटवा रहे हैं, ये डिबेटेबल इशू ज़रूर है, लेकिन एक चीज़ जानने की भी ज़रूरत है, एक चीज़ पहचानने की भी ज़रूरत है कि हम आज के दौर में इन चैलेंजेस को किस तरह से देख रहे हैं, कि हम एक वॉर जोन का हिस्सा बन चुके हैं, एक वॉर बिजनेस में हमारी सोसाइटी को एंटर किया गया है, उसमें सबसे ज़्यादा मुकदम हमारा ह्यूमन रिसोर्स है कि हम अपने ह्यूमन रिसोर्स को ना सिर्फ प्रोटेक्ट कर सके, ना डिफेंड कर सके, बल्कि उसको हमने डेवलप करना है। अब उसका डेवलपमेंट किस तरह से मुमकिन है, इस बात को समझने की बुनियादी तौर पर ज़रूरत है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, चेयरमैन मोहिद्दीन बलोच ने जिक्र किया कि हम ज़हनी सलाहियतों से महरूम हैं, नहीं, मवाके ऐसे हैं कि जिनको शायद हमने समझा नहीं, शायद हमने यूटिलाइज नहीं किया,
जिसकी बुनियाद पर हमारी सोसाइटी स्टैग्नेंट होके रह गई। अब उस स्टैग्नेंसी से हमने किस तरह निकलना है, ये बुनियादी तौर पर पॉलिटिकल थिंकर का, पॉलिटिकल फिलोसोफर का, पॉलिटिकल लीडर का, पॉलिटिकल वर्कर का कॉन्सेप्ट होना चाहिए। तो भाइयों, मैं समझता हूँ कि इस वक्त हम अगर अपने वसाइल की तरफ नज़र डालते हैं तो वो इंटरनेशनल कॉन्ट्रैक्ट्स का हिस्सा बन चुके हैं। उन इंटरनेशनल कॉन्ट्रैक्ट्स में तीन बातें ज़्यादा मुकदम होनी चाहिए कि एज अ नेशन हमारा पार्टिसिपेशन एंड कंट्रीब्यूशन क्या होगा, हमारी ह्यूमन रिसोर्स को किस हद तक स्पेस दिया जाएगा, उसके अलावा कलेक्टिव बेनिफिट फॉर द नेशन हमारे पास आने वाले दिनों में क्या हो। हम सेंधक का मिसाल लें, हम गवादर का मिसाल लें, हम रिकॉर्डिक का मिसाल लें, हम सीपेक को अगर मद्देनजर रखते हैं तो 58 कंट्रीज के साथ अगर मेमोरेंडम साइन होता है, उस मेमोरेंडम के साइन होने के बाद आपको ये एहसास होना बहुत ज़रूरी है कि आपका कौमी हैसियत से पार्टिसिपेशन उसमें क्या है। 58 कंट्रीज़ के लोग जब आपकी सोसाइटीज में आएंगे, यकीनन एक क्वेश्चन हमें फेस करना होगा, वो क्वेश्चन ये है कि जब भी आप किसी कौम के साथ किसी भी कॉन्ट्रैक्ट में दाखिल होते हैं, चाहे वो बिजनेस कॉन्ट्रैक्ट है, पॉलिटिकल कॉन्ट्रैक्ट है, सोशल कॉन्ट्रैक्ट है और व्हाटसोएवर, उसकी मिजाज को समझना लाजिम है, उसकी सोशल एंड पॉलिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर को समझना लाजिम है, उसके और हमारे आज इस तकरीब के एजाजी मेहमान इंतहाई काबिल एहतराम डॉक्टर गूर खान बलूच साहब और बीएसओ के साबिका, मैं नहीं कहना चाहूँगा इंस्टीट्यूशन और ऑर्गेनाइजेशन जब क़यादत मुहैया करती है तो वो क़यादत ताहयात चलती रहती है। मेरे सारे काबिल एहतराम दोस्त और आज की महफिल में तशरीफ़ फरमा मुख्तलिफ मकतबा फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले प्यारे भाइयों, ज़रूरत हमने महसूस नहीं की इस बात की, ये ज़रूरत नहीं थी बल्कि ये हक था कि हम उस्ताद अब्दुल मजीद गवादरी को ना सिर्फ एक ताज़ियती रेफरेंस से नवाजें बल्कि उनकी शख्सियत की उस पहलू को कि जिसकी तवस्सुत से आज बलूच कौम के पास एक विज़न है, बलूच कौम के पास एक अप्रोच है, बलूच कौम के पॉलिटिकल एंड सोशल पिलर्स मजबूत अंदाज में खड़े हैं, वाकईतन उसी शख्सियत का एहसान है हमारे ऊपर। और साथ में बहुत सारे हकाइक को लेता चलूं तो आज जो हमारा समाजी हैसियत है, जो हमारा पॉलिटिकल स्टेटस है, उसमें शायद बहुत सारे चैलेंजेस हों जिनको मैं शायद गिनवा भी ना सकूं, लेकिन ये है कैटेगोरिकली हमने चंद ऐसे चैलेंजेस को सामने रखना होगा प्रेजेंट सिचुएशन में और आने वाले दिनों में कि हम उनको एड्रेस कर पाएं। सबसे पहला चैलेंज कि हमने पॉलिटिक्स आइडियोलॉजिकल बेसिस पर शुरू किया था, आइडियोलॉजी की बुनियाद पर हम सियासत करते थे, लेकिन सियासत एक बिजनेस बन गई, ये सबसे बड़ा चैलेंज है। सियासत के बिजनेस होने के साथ साथ एक और ख़तरनाक मोड़ आया कि हम बलूचिस्तान वॉर जोन बन गए, अब वॉर बिजनेस हो रही है। ये दूसरा बड़ा चैलेंज है कौम के लिए, हमारी समाज के लिए, हमारी तारीख के लिए, हमारी सकाफत के लिए और हमारी मुस्तकबिल के लिए। मैं इस डिबेट में बिल्कुल भी नहीं जाना चाहूँगा कि हमारे वसाइल लूटे जा रहे हैं या हम अपने वसाइल खुद लुटवा रहे हैं।
ये डिबेटेबल इशू ज़रूर है, लेकिन एक चीज़ जानने की भी ज़रूरत है, एक चीज़ पहचानने की भी ज़रूरत है कि हम आज के दौर में इन चैलेंजेस को किस तरह से देख रहे हैं, कि हम एक वॉर जोन का हिस्सा बन चुके हैं, एक वॉर बिजनेस में हमारी सोसाइटी को एंटर किया गया है, उसमें सबसे ज़्यादा मुकदम हमारा ह्यूमन रिसोर्स है, कि हम अपने ह्यूमन रिसोर्स को ना सिर्फ प्रोटेक्ट कर सके, ना डिफेंड कर सके, बल्कि उसको हमने डेवलप करना है। अब उसका डेवलपमेंट किस तरह से मुमकिन है, इस बात को समझने की बुनियादी तौर पर ज़रूरत है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, चेयरमैन मोहिद्दीन बलोच ने जिक्र किया कि हम ज़हनी सलाहियतों से महरूम हैं, नहीं, मवाके ऐसे हैं कि जिनको शायद हमने समझा नहीं, शायद हमने यूटिलाइज नहीं किया, जिसकी बुनियाद पर हमारी सोसाइटी स्टैग्नेंट होके रह गई। अब उस स्टैग्नेंसी से हमने किस तरह निकलना है, ये बुनियादी तौर पर पॉलिटिकल थिंकर का, पॉलिटिकल फिलोसोफर का, पॉलिटिकल लीडर का, पॉलिटिकल वर्कर का कॉन्सेप्ट होना चाहिए। तो भाइयों, मैं समझता हूँ कि इस वक्त हम अगर अपने वसाइल की तरफ नज़र डालते हैं तो वो इंटरनेशनल कॉन्ट्रैक्ट्स का हिस्सा बन चुके हैं। उन इंटरनेशनल कॉन्ट्रैक्ट्स में तीन बातें ज़्यादा मुकदम होनी चाहिए कि एज अ नेशन हमारा पार्टिसिपेशन एंड कंट्रीब्यूशन क्या होगा, हमारी ह्यूमन रिसोर्स को किस हद तक स्पेस दिया जाएगा, उसके अलावा कलेक्टिव बेनिफिट फॉर द नेशन हमारे पास आने वाले सरिए। हजार आफरीन मीर खान जान नवाबे, परंगियान ख्वाहा का अक्को हिसाबे, राना बेताबिये और वदी मस्कुरदान अब्दुल अजीजस के वतन याद रखे, तलाशे जवाहिर ना कर। थैंक यू बीएसओ उस्ताद मजीद ग्वादरी और बीएसओ, ये फूल और खुशबू है, बीएसओ फूल है तो उसकी खुशबू मजीद ग्वादरी है। और आज मैं इस अजीमुलशान इज्तिमा के इंतज़ामकार चेयरमैन आसिफ, चेयरमैन असलम, चेयरमैन वाहिद और सारे दोस्तों को मुबारकबाद देता हूँ कि उसने 15-20 साल के बाद बीएसओ के तकरीबन उससे 20-25 साल बाद, बल्कि बीएसओ के इतने सारे दोस्तों को आर्गनाइज और मुत्तहद किया है। मैं थोड़ा इस्तेमा का मरीज़ हूँ, थोड़ा मेरा मसला है, मैं आस्ते आस्ते बात करूँगा। कई सालों के बाद आज एक बार फिर बीएसओ के प्लेटफार्म पर खड़े होकर मैं फ़ख्र और मुसरत महसूस कर रहा हूँ और ख़ुद को जवान महसूस कर रहा हूँ। 16 साल बाद मुझे ये मौका मिला है कि मैं बीएसओ के स्टेज पर दोस्तों से मुखातिब हूँ। बीएसओ मास्टर मजीद ग्वादरी और बीएसओ का रिश्ता, जिस तरह मैंने कहा, फूल और खुशबू का है, दोनों लाजम व मलजूम हैं। मास्टर मजीद ने बीएसओ और बलोच कौम को इसका कौमी तराना दिया, बीएसओ ने मास्टर मजीद से अपना ऐसा रिश्ता जोड़ा कि ता हयात बलोच कौमी तहरीक, बलोच कौमी मोमेंट, बलूचिस्तान रहेगा, बीएसओ रहेगा, मजीद उस्ताद मजीद का नाम वहाँ जुड़ता रहेगा। बीएसओ बलोच का अजीम कौमी सरमाया है, हम बलोच कौमी सियासत के फिक्री और नज़रियाती असास हैं। हम यहाँ बैठे हैं, हम ये दावादार हैं बलोच सियासत के, हम नज़रियाती और फिक्री सिपाही हैं। मोहब्बत गोलियों से बो रहे हो, मोहब्बत गोलियों से बो रहे हो, वतन का चेहरा खून से धो रहे हो, गुमा तुमको कि रास्ता कट रहा है, यकीन मुझको कि मंजिल खो रहे हो। इन्हीं अल्फाज के साथ मैं चेयरमैन खैरबख्श बलोच को इनवाइट करती हूं कि वो आएं और अपने ख्यालात का इजहार करें। मोहतरम सदर मजलिस डॉक्टर अब्दुल अली बलोच साहब, रिंगा अश्ताद 5 साल ट मरे उठ करंट पैदा मरे, क्या करे 15-16 साल ट मरे उठ करंट पैदा मरे। ये मजीद ग्वादरी है, उस्ताद अब्दुल मजीद ग्वादरी है, खराज अकीदत पेश किया उर्दू नवार अवर बलोचिस्तान टे
مختلف ادوار چی کہ بلوچ قومی تحریک نوالات بلوچ قومی جدوجہد نوالات شہید مرو کا کل شودا تھی جھک کر سلام پیش کیوا اردو نوار وار یہ دا گزارش کیوا کہ داڑ سنگت تک بسور مختلف حوالات مختلف صورت رکھتے نئی تتخر یہ مختصرا دا پانی پاوا کہ دنیا نہ ایلو تحریک دنیا نہ ایلو قومت نوار وار بلوچستان نہ تھیٹھی شروع ایرا اسکول آف تاٹ موجود مسنو اسے اسکول آف تاٹ چونکہ یہ سونا بلوچ قومی سیاست بلوچ قومی جہود تھے اور مختلف اسکول آف تھاٹ تھے نوالات بلو بلو کرے وہ بلو اسی کردار اس مسنے تو دا مختلف اسکول آف تھاٹ ہن شروع بلوچ قوم تھی مسنو اسی اسکول آف تھاٹ ہمو مسنے کہ اوٹھے بی ایس او نا سرخیل چیئرمین عبدالنبی بنگلزی مرے یا شہید غلام احمد بلوچ مرے یا بی ایس او نا ایلو کیڈر مرے یہ رٹوی اسکول آف تھاٹ کہ بلوچستان تے اسی جمہوری ڈیموکریٹک جدوجہد نوالات مسنے کہ اوٹ شہید مولا بچ دشتی ام مسنے اوٹ ڈاکٹر عبدالعی بلوچ ام مسنے اوٹ شہید ڈاکٹر یاسین ام مسنے فن یوں علل اعلان کا شیر و مری اونچے سجاتے ہی رہے اس وطن کے واسطے ہم جان سے جاتے ہی رہے ایک باول کا نہیں یہ ہے بلوچوں کا وطن خون سے ہم کو سجانا ہے یہاں کو اور دومی سنگتانی یا پشتا نشتیاں سنگت ماں کل سنگت سلام پیش کرنا کہ ماں سنگت ہر ہندے آ ہر پڑے آ ہر ڈولے آ کوہے آ زمین آ بازار یا گلی یا بلوچستان واسطہ بلوچ واسطہ خواری خیش وثار بلوچ ننگ و ناموس واسطہ شہید بھی تھے گا ماں کل سنگت بلا تفریق کل سنگت سے سلام پیش کرنا اور ماں سمجھا کہ وطن ہے کل قابل احترام دوبی گپ پیشے کے گپ سنگت کل تقریباً ہمیں بڑا اکسا گا چاہے چیئرمین آصف بھی تھا یا خیر بشک بھی تھا میں خوشی کا مقصد میں بھی کہ باہ دیشیں دنیا کے نوخیں تبدیلی آ گاں ماں ہمانی واسطہ افسر تیار کرنے ماں تھی زبان ثقافت والا کارا کرے ماں کستے نوخیں میں ورنہ تعلیمی والا تیار بند پر چک مرچی نوخ دور اندرا چونکہ سیاست اندرا مشہور ہیں گپے کہ سیاست دلا کستے رحم نیستے تو عید یاد کریں گپے کہ قومی زورہ وریا کمزور بکسا رحم نیست ماں مشکی اللہ سلام جو غائب بھی ہے حاضر بھی جو منظر بھی ہے ناظر بھی اٹھے گا انا لہب کا نعرہ جو میں بھی ہوں اور تم بھی ہو اور راج کرے گی خلق خدا جو میں بھی ہوں اور تم بھی ہو انہی الفاظ کے ساتھ اب میں انوائٹ کر رہی ہوں چیئرمین خیر جان بلوچ کو کہ وہ آئیں اور آپ کے ساتھ اپنے بسم اللہ محمد صلی اللہ علیہ رسول الکریم اما بعد اسٹیج پہ تشریف فرما بلوچ اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن میں وقتاً فوقتاً اپنے خدمات اپنے سیاسی جد وجہد کے حوالے سے اپنے خدمات انجام دے چکے ہیں ساتھ ہی ساتھ تشریف فرما بلوچ سیاست سے وابستہ سیاسی کارکنوں میں عبدالواحد بلوچ آصف بلوچ اسلم بلوچ کی اس کاوش کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہوں کہ طویل مدت کے بعد دیر آئے درس آئے ہم سارے پرانے دوستوں کو جو آج مختلف سیاسی جماعتوں میں ہم منقسم ہیں کم از کم آج ایک دوسرے کے ساتھ ملنے کا شرف ان دوستوں کی وجہ سے ہوا دوستو یقیناً بلوچستان آرگنائزیشن اپنے سیاسی و نظریاتی جد و جہد کے حوالے سے بلوچستان کی سیاست میں اپنا ایک الگ مقام اور حیثیت رکھتی ہے اور اس جد و جہد کے حوالے سے ہم جیسے بہت سارے دوست جو کہ اپنے معاشرے میں
انتہائی مالی قبائلی یا سیاسی حوالے سے بہت ہی کم درجے پہ تھے، اسی آرگنائزیشن نے ہمیں عزت بخشی، اسی سیاسی جدوجہد اور نظریاتی عمل نے ہمیں مقام عطا کیا، جس کی بدولت آج میں خیر جان بلوچ ہوں، محترم ڈاکٹر عبدالرحیم صاحب ہیں، یا یہ جو تصویریں ہمارے سامنے آج نظر آ رہی ہیں، آج ان کی بھی سیاسی جدوجہد یا ان کی بھی سیاسی قد و کاٹ جو حیثیت ہے اس آرگنائزیشن کی بدولت ہے۔ اب اس دولت کو، اس سرمایے کو ہم کس طرح پھر عبدالرحیم بلوچ صاحب اور مہمان خاص چیئرمین معین خان بلوچ صاحب اور اعزازی مہمان ڈاکٹر کور خان صاحب اور آلٹ موجود مختلف پارٹی تین تعلق تخو کا سیاسی کارکناک اور اسٹیج اتولو کا بلوچ اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن نا سابق چیئرمین کلا مستی واحد بلوچ ڈاکٹر آصف بلوچ اویلو سنگتاک کینو نادا پروگرام استاد عبد المجید گوادری نا یاد اٹھتے سو خراس تحسین پیش کیا ہوتا ہے کہ وہ قوم میں پہچان استس وہ وطن نا درد تیرا شاعری تھی ننے نو اس کا سر کرے نن کل پارا چکی بلوچان چکی بلوچان ما چکی بلوچان میں ترس زمین لرزید لیکن نن سابق چیئرمین ارا کی قوم میں مختلف پارٹی تھی قیادت تھی سنو اسی سوچ استی سنو اسی فکر استی سنو نن تینا کن کی قابل احترام ہو کنے ہم مستن بروں کا چیئرمین کا ہوں کنے ہم پدن بروں کا چیئرمین کا ہوں لیکن اسی گلا سے نزیہ ننے اینو دا سوچوئی تمک کہ نن تمام چیئرمین امو وقتا کہ نن بھی سونا چیئرمین سنے کل کس ارا سال میں سنے کس گڑا زیادہ ٹیم گڑا کم ٹیم نن امو تیرا ٹیم اٹھی امو نظریے امو سوچ امو کارکن اتی نن اخص سوچ تی سن امو پیداوار اینو خاننگ پک جائیں گے جب زخم تو آؤں گا دوبارہ میں ہار گیا جنگ مگر دل نہیں آ رہا بلوچ اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن زندہ ہے یہ قیادت جس جن اوپر ایک عظیم شخصیت کی تصویر ہے چیئرمین غلام احمد کی اس کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ اس کے سینے میں جتنی گولیاں گھونپی گئی ہیں اس کو شہید کیا گیا ہے۔ وہ ایک عظیم شخصیت ہے، وہ نو آبادیتی نظام کے خلاف برسر پیکار تھا، اس نے جدوجہد کا علم بلند کیا ہے۔ توپا منی وائے پدا مروارے دیں عرصہ مریچ، یہ اس کا اپنا شاعری تھا۔ واگ منی جرندے نئے ہستے تئی زردے مراد، اس نے اپنی ماں کو مخاطب کرتے ہوئے یہ شعر لکھا، وہ ایک شاعر تھا۔ اس نے ہزاروں شاگرد پیدا کیے، لیاری کی گلیوں میں بھی اس کے شاگرد رہتے ہیں۔ مند تو اس کا محور ہے، مند مکران کا وہ علاقہ ہے جس نے بلوچ قومی حق کی خودارادیت کے لیے جدوجہد کا علم بلند کیا ہے۔ میں وہاں کے لوگوں کو اور کارکنوں کو تمام کو سرخ سلام پیش کروں گا۔ میں نواب اکبر خان بکٹی کی جدوجہد اور آخری ایام میں ان کی جو کارکردگی ہے اس پر اس کو آج سلام پیش کروں گا۔ بلوچ اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن کی یہ قیادت جو اسٹیج پر بیٹھی ہوئی ہے، کاش کہ یہ قیادت ایک ہی پلیٹ فارم کا لیڈرشپ ہوتا۔ پورے پاکستان میں آج لیڈرشپ کا بحران ہے، کوئی آئیڈیل لیڈر نہیں ہے پاکستان میں، اور بلوچستان میں بھی اسی طرح سیاست ایک بحرانی کیفیت سے دوچار ہے۔ لیکن بلوچ اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن نے جو نرسری کا کردار ادا کیا، بلوچ اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن نے جو تربیتی پروگرام شروع کیا، اس سے میں بھی متاثر ہوا ہوں۔ میں نے درجنوں
और सैकड़ों लाइब्रेरियाँ देखे हैं जो बलूच स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन ने कायम किए हैं। तो नासिराबाद, जीवनी, पिशकवान, ग्वादर, रोरमाड़ा, खुजदार, लसबेला, क्वेटा, हर शहर और हर जगह में मैंने इस तंजीम को लाइब्रेरियाँ बनाते हुए देखा है। और इस तंजीम ने दुनिया की सियासत से अपने कारकुनों को रोशनास किया। और ये वो ऑर्गेनाइजेशन है जो कराची यूनिवर्सिटी में नेशनल स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन और डेमोक्रेटिक स्टूडेंट फेडरेशन जैसा है कि एक ऑर्गेनाइजेशन था। जामसा की रहलत परमा गए, उनकी 87 साल जदोजहद और पाकिस्तान में कम्युनिस्ट पार्टी का बुनियाद रह जाएंगे। जब जख्म तो आऊँगा दोबारा, मैं हार गया जंग मगर दिल नहीं आ रहा। बलूच स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन जिंदा है। ये क़यादत जिन ऊपर एक अजीम शख्सियत की तस्वीर है चेयरमैन गुलाम अहमद की, उसको मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ कि उसके सीने में जितनी गोलियाँ घोंपी गई हैं उसको शहीद किया गया है। वो एक अजीम शख्सियत है। वो नौआबादियती निज़ाम के खिलाफ बरसरे पैकार था। उसने जदोजहद का आलम बुलंद किया है। तोपा मनी वाए पदा मुरवारे दें अरसा मरेज, ये उसका अपना शायरी था। वाघ मनी जरिंदे नए हंसते तई जिरदे मुराद, उसने अपनी माँ को खिताब मुखातिब करते हुए ये शायर लिखा। वो एक शायर था। उसने हजारों शागिर्द पैदा किए हैं। लियारी की गलियों में भी उसके शागिर्द रहते हैं। मंद तो उसका मेवर है। मंद मकुरान का वो इलाका है जिसने बलोच कौमी हक की खुदरादियत के लिए जद्दोजहद का आलम बुलंद किया है। मैं वहाँ के लोगों को और कारकुनों को तमाम को सुर्ख सलाम पेश करूँगा। मैं नवाब अकबर ख़ान बुकटी की जद्दोजहद और आखिरी अय्याम में उनकी जो कारकर्दगी है उस पर उसको आज सलाम पेश करूँगा। बलूच स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन की ये क़यादत जो स्टेज पर बैठी हुई है, काश कि ये क़यादत एक ही प्लेटफॉर्म का लीडरशिप होता। पूरे पाकिस्तान में आज लीडरशिप का बुरान है। कोई आइडियल लीडर नहीं है पाकिस्तान में, और बलूचिस्तान में भी इसी तरह सियासत एक बुरानी कैफियत से दोचार है। लेकिन बलूच स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन ने जो नर्सरी का किरदार अदा किया, बलूच स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन ने जो तरबियती प्रोग्राम शुरू किया, उससे मैं भी मुतासिर हुआ हूँ। मैंने दर्जनों और सैकड़ों लाइब्रेरियाँ देखे हैं जो बलूच स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन ने कायम किए हैं। तो नासिराबाद, जीवनी, पिशकवान, ग्वादर, रोरमाड़ा, खुजदार, लसबेला, क्वेटा, हर शहर और हर जगह में मैंने इस तंजीम को लाइब्रेरियाँ बनाते हुए देखा है। और इस तंजीम ने दुनिया की सियासत से अपने कारकुनों को रोशनास किया। और ये वो ऑर्गेनाइजेशन है जो कराची यूनिवर्सिटी में नेशनल स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन और डेमोक्रेटिक स्टूडेंट फेडरेशन जैसा है कि एक ऑर्गेनाइजेशन था। जामसा की रहलत परमा गए, उनकी 87 साल जदोजहद और पाकिस्तान में कम्युनिस्ट पार्टी का बुनियाद रखना, उसने जो जदोजहद किया है, बलूच स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन उसके साथ था। बलूच स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन लिफ्ट के साथ साथ, बलूच स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन आज भी बाएं बाजू के साथ है। बलूच स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन इसलिए बाएं बाजू के साथ है कि बलूच स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन इश्तराकी निज़ाम की तरफ जाना चाहता है। बलूच स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन फ्यूडलिज्म को, कैपिटलिज्म को इस्तेसाली माशरा समझता है। और बलूच स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन ये समझता है कि दुनिया के तमाम ममालिक को अक्के रायदही का आज़ादी होना चाहिए, इकतदार आला के लिए आज़ादी होना चाहिए, उनका अपना एक माशी मंडी हो, वो अपनी ज़ुबान की तरवीज कर सकें, ज़ुबान की तहरीर कर सकें, अपनी ज़ुबान को आगे बढ़ा सकें, अपने कल्चर को आगे बढ़ा सकें। इसीलिए बलूच स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन मजहबी मुनाफरत और तासुब से पाक एक तंजीम था और आज भी है। चेयरमैन वाहिद, चेयरमैन आसिफ और चेयरमैन असलम साहब ने मुझे भी राबता किया, तमाम दोस्तों को राबता किया, लेकिन शुरू में उन्होंने जब कहा कि हम ये प्रोग्राम रख रहे हैं, इस पर मुझे खुशी हुई
ये एक तारीखी प्रोग्राम है, हो सकता है कि ये एक टर्निंग पॉइंट हो, वो हम पर मुनसर है, सुनने वालों पर और तकरीर करने वालों पर। हो सकता है कि हम कोई मैसेज पास करने में कामयाब हो सके, हो सकता है कि इस बोरानी कैफियत में जहाँ पर हमारे पॉलिटिकल पार्टीज़ में डेमोक्रेसी नहीं है, मेरिट नहीं है, ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के कहने पर जबरन पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस ने, पॉलिटिकल पार्टीज़ ने अपने जल्दी जल्दी इलेक्शन करवाए और कोई डेप्थ में ना ऑर्गेनाइजेशन है, ना इनका स्ट्रक्चर कम्प्लीट है, ना इनके जनरल बॉडीज़ होते हैं, ना इनमें इत्तेफाक राय से फैसले होते हैं, ना इनमें कोई सोच विचार है, बल्कि ऐसा लगता है कि तमाम जो पार्टीज़ हैं उन पर एक मोनोफली एक ग्रोह सरबराही कर रहा है और वो ग्रोह अपने ग्रोही मफादात और अपने फिटी इंटरेस्ट के लिए काम कर रहा है। लेकिन साथ ही साथ इन तमाम पार्टीज़ में बलोच स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन के लोग, सियासी लोग, पुख्ता लोग मौजूद हैं। इसीलिए हो सकता है कि बलोच स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन के तमाम सीनियर साथी और ये उस्ताद जो बैठे हुए हैं ये कोई प्रोग्राम तरतीब दें। मैं मुहिद्दीन, चेयरमैन मुहिद्दीन बलोच की तकरीर के दौरान उन्होंने जो मशवरा दिया है उसको सेकंड करता हूँ और मेरा ये मशवरा है कि इस सिलसिले को जारी रखा जाए और कोई ऐसा कौंसल तश्कील दिया जाए। मेरा मतलब ये है कि वो कौंसल इकट्ठे बैठकर एक नया सियासी पॉलिसी बनाए, क्योंकि आज दुनिया में और पूरे पाकिस्तान में, पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ कौमों में सियासत तब्दीली की तरफ रवाना है, चाहे वो कराची का उर्दू बोलने वाला हो, चाहे वो केपी का हो, या सिंध हो, या पंजाब हो, या बलूचिस्तान, हम एक ही तरह से तब्दीली के उसमें जा रहे हैं। तो लिहाजा हम इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाएं और इस प्रोग्राम को एक बामकसद नतीजे की तरफ लेके जाएं और हम जिन जिन पार्टियों में जहाँ जहाँ हमारे दोस्त मौजूद हैं वो एक अपना एक रबता ज़रूर बनाएं। तो लिहाजा मैं मास्टर अब्दुल मजीद ग्वादरी को भी खराज तहसीन पेश करता हूँ कि उन्होंने चुक्के बलोचाने, माँ चुक्के बलोचाने का शायरी लिखकर और ख़ुद उसका कंपोजिंग करके मैदान में रख दिया, जिसको बलोच स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन ने इस शायरी को उठाया। उस शायरी में कौमी उमंग है, उस शायरी में गरीब व लाचार लोगों को मदद करने का फलसफा है, उस तराने में गैरत का बात है, उस तराने में अमांगी की बात है। और उसी को जब मैं बचपन में जामा मिलिया कॉलेज हम गए थे, जहाँ पर पहली दफ़ा हमने डॉक्टर कौर खान को देखा, तो वहाँ पर उस तराने को गुनगुन पढ़ने का दो तीन साथियों के साथ मुझे मौका मिला था और वहीं से मेरा शुरू हुआ। तो लिहाजा बलूचिस्तान में क़यादत की बोरान तो नहीं है, लेकिन क़यादत का तरतीब गलत है। बलूचिस्तान में जो भी दोस्त बलोच स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन से पैदा हुए, ये जो चेयरमैन साहिबान बैठे हुए, इनका फ़र्ज़ है आज की सूरत हाल को समझते हुए अपना किरदार प्ले करना इनके लिए लाजम है। इन लोगों ने बलूचिस्तान के अवाम के साथ वादे किए थे, इन्होंने तकारीर उस दिन किए थे, इसलिए नहीं किए थे, क़यादत इसलिए नहीं किया था कि साथ छोड़ दें, बल्कि इनको किसी न किसी सूरत में साथ देना चाहिए। और बलूचिस्तान आज का जो प्रोग्राम है ये दावत फिक्र देता है, हमें ये सोचने का मौका दे रहा है। मुझे यकीन है कि मेरे बाद हमारे उस्ताद और BSO के साबिक चेयरमैन जब आएंगे वो ज़रूर मेरे बातों पर और चेयरमैन मुहिद्दीन के तकरीर के ऊपर या चेयरमैन आसिफ या चेयरमैन नादिर खैरजान साहब, जिन जिन लोगों ने तकरीर किया उस तकरीर को एक सिमत देंगे, उनको इस तमाम ख्यालात को एक रुख देंगे, एक फार्मूला देंगे, एक रास्ता निकालेंगे, ताकि उसी रास्ते पे जा करके हम जो है अपने सियासत की तरतीब को बनाएं। ये तमाम दोस्त जानते हैं कि बलोच स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन 67 से लेकर आज तक ये दो राय हमेशा रहे हैं, एक पीसफुल मीन्स ऑफ स्ट्रगल, एक आर्म स्ट्रगल। ये तो हिस्ट्री है बलूचिस्तान की, ये जो कौमपरस्ती का सोच है ये किसी सूरत में भी ख़त्म नहीं होगा। वो मेरा छोटा भाई है
हमारी वालिदा मुहतरमा के कमरे में जहाँ वो इबादत करती है, सामने से वो थोड़ा नशे ही भी है, उसका सोच देखो। उसने भी पता नहीं किस कलम से लिखा है, वो मिटता ही नहीं आज तक। वो मूड में आकर लिख रहा है कि मशकती अलवाई नहीं रिंदानी दयार मुल्क बलूचानी पालो आलो नहीं। एक नशे ही के जहन में, जब एक नशे ही के जहन में निकलता है, नहीं निकल रहा है तो कभी नहीं निकलेगा। ये कि जो कौमी तराना मास्टर अब्दुल मजीद ग्वादरी ने छोड़ा है, जो शायरी इसने लिखा है, उसके नक्श जो है ना, उसके ख्यालात वो रहती दुनिया तक जाएंगे। और नेशनलिज्म कोई मायूब चीज़ नहीं है। नेशनलिज्म उन खित्तों में पैदा होगा जहाँ पर वो कौम जो है मजलूम है, उसके वसाइल पर कोई दूसरा कौम का जो है इस्तेसाल कर रहा है। तो लिहाजा बलूचिस्तान शुरू से एक ऐसे खित्ते में है जहाँ पर जो है बलूचिस्तान आज भी बलूचिस्तान दुनिया की नज़रों में है। बलूचिस्तान सियासी और जुग्राफी तौर पर एक ऐसे खित्ते पर वाकया है कि जहाँ पर इन गर्म दरियाओं में और इस खित्ते में और इसके वसाइल के ऊपर सोवियत यूनियन और मगरबी ममालिक और सरमायदार ममालिक का जंग रहा है। और इस पाकिस्तान में रहते हुए इस दो राय में मैं आज भी उस पीसफुल मीन्स ऑफ स्ट्रगल के साथ खड़ा हूँ। मैं आज भी पार्लियामानी तर्ज सियासत की तरफ खड़ा हूँ, क्योंकि मैं इस चीज़ से बिल्कुल कन्विंस हूँ कि बांग्लादेश या हिंदुस्तान की आज़ादी भगत सिंह से शुरू नहीं हुआ। हिंदुस्तान की आज़ादी भगत सिंह ने ज़रूर जगजहद किया, लेकिन गांधी नेहरू और दूसरे लोग जब उठे, पार्लियामानी सियासतदान उठे, तो साथ मिलकर उन्होंने आज़ाद किया हिंदुस्तान को। और बांग्लादेश में अगर रविंद्रनाथ टैगोर एक लैंग्वेजिस्ट था, एक ज़ुबान दोस्त था, एक शायर था, लेकिन बांग्लादेश में जब बांग्लादेश नेशनल पार्टी उठा तो कामयाबी की तरफ गया। लिहाजा ये झूठ है, प्रोपेगेंडा है, मायूसी है कि पार्लियामानी तर्ज सियासत से हमें कुछ नहीं मिलता। अलबत्ता पार्लियामानी तर्ज सियासत चूँकि गलत खतूत पर है, इसलिए इसमें पॉलिटिकल ऑनेस्ट और काबिल लोगों का इसमें दखल अंदाजी ज़रूरी है, उनका एंट्री ज़रूरी है, उनको इसमें सामने आना चाहिए, उनको ये जो टूटे फूटे पार्टियां हैं इनमें अपना रोल हमें शुरू करना चाहिए, ताकि हम इसको सिमत इसको एक सिमत दे दें। जो बलूचिस्तान में अनारकियत पैदा हुई है, जो इंतहा पसंदी बलूचिस्तान में पैदा हुई है, उसका वजह यही है कि कोई स्पेस नहीं छोड़ा गया। हर सिमत में बलूचिस्तान के यूथ के लिए रास्ता बंद कर दिया गया, जिसकी वजह से वो यूथ रिएक्शनरी हुआ और आज उसने पांचवा मुसल्ला जदोजहद शुरू किया है। लेकिन हमें जब हम पीसफुल मीन्स ऑफ स्ट्रगल को कामयाबी की तरफ बढ़ाएंगे, उस वक़्त हम उनकी तरफ आएंगे। मैं ये नहीं चाहता हूँ कि बलूचिस्तान में मजीद हलाकतें हों, मजीद खून खराबा हो, क्योंकि चेयरमैन राजिक बुगटी वो एक अजीम इंसान थे। चेयरमैन राजिक बुगटी को जिस बेदर्दी के साथ कत्ल किया गया, उसका उसी दिन ही हमने मुखालफत किया है, क्योंकि चेयरमैन राजिक जैसे इंसान वो बरसों के बाद पैदा होते हैं। चेयरमैन जो मौलाबख्श दश्ती था, मौलाबख्श दश्ती, आप उसके एरिया और उसके ख़ानदान वालों से मुलाकात करोगे तब आपको पता चलेगा कि उसने अपने लोगों के अंदर कितना सियासी बसीरत पैदा किया है। ये सारे जो पॉलिटिकल मर्डर थे, ये सारे पॉलिटिकल मर्डर हैं। इस खून खराबा को रोकने के लिए बलूचिस्तान के खित्ते में कुछ पार्लियामानी सियासतदान गलत एग्रीमेंट करके छोर दरवाज़ों से इख्तदार पर बराजमान हो रहे हैं, और उस इख्तदार को अपने ज़ाती मफादात के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। बलूचिस्तान की सरजमीन में जो घनाओं फैसले हो रहे हैं, ग्वादर के लाखों और 50,000 एकड़ पर पोर्ट के नाम पर इनको उठाकर सस्ते दामों पर चाइनीज़ को देना या दूसरे शोबों को लोगों को देना, ये दरअसल हमें हमारे वतन से निकालने का निकालने की बात है। यानी कि मेरा मतलब ये है कि जो कुछ मकरान और ग्वादर में होगा उसके असरात ज़रूर वो पूरे बलूचिस्तान में फैलेंगे। और जो एक दौलतमंद सरजमीन के बासी हैं, आपकी सरजमीन के वसायल हैं, चागी में जो भी जो बूढ़ा शख्स चारपाई पे सोया हुआ है, गरीब आदमी, वो दरअसल दौलत पे सोया हुआ है। आप एक दौलतमंद सरजमीन के बासी हो, तो लिहाजा इतने सालों की जो जद्दोजहद है बलूच स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन की, इसके इतने सेमिनार्स, इतने डिबेट, इतने जलसे, इतने मुजाहरे, इसकी चाकिंग है, इसका वाल चाकिंग,
इसने कितने बुकलेट निकाले हैं, कितने पंपलेट निकाले हैं, कितने लिकारी लड़के इसने पैदा किए हैं, कितने फलक शिगाप नारे लगाने वाले इसने पैदा किए, किस तरह तालीमी अदारों में लोगों को के अंदर जनूनियत इसने पैदा किया है। जो जज्बा है, जो जोश है, उस जोश और जज्बे को कायम रखना चाहिए। हमें मायूसी के कैफियत से निकलकर मौजूदा हालात के तनाजर में एक फैसला करना पड़ेगा। हमें सियासत में अपने रोल को माइनस नहीं करना पड़ेगा। जब हम अपने रोल को ख़त्म करेंगे, एक हमारे चेयरमैन साहब ने, दोस्त ने बड़ा अच्छा बात किया कि कसूर हमारा अपना है। मैंने लाखों लोगों को खड़े होकर तालियां बजाते हुए डॉक्टर आई साहब को स्टेज पर चढ़ते हुए अपने आंखों से देखा था, लेकिन उसमें साथ साथ कुछ सरदार भी वहीं पे थे। जब वो स्टेज पे थे तो लोग खामोश थे, हमने खुद स्पेस दिया है। हम समझते हैं कि जिन जिन लोगों ने ताकत के बलबूते पर सियासत पर कब्ज़ा किया है, कबायली अप्रोच के हवाले से सियासत पर कब्ज़ा किया है, या पैसे दे देकर, आज भी सुबह के अखबार में डॉक्टर अब्दुल्ला साहब का बयान मैंने पढ़ा था कि सेनेट इलेक्शन में नोट बांटा गया है। जब वो शख्स नोट बांटेगा, और आप यकीन समझें कि पाकिस्तान के कोने कोने में आपकी आवाज़ और भी है, चाहे वो पंजाबी बोल रहा हो, चाहे वो टीवी में बात कर रहा हो, चाहे वो अखबारी सनत में है, चाहे वो पॉलिटिकल वर्कर है, वो मुल्तान में मौजूद है, वो पेशावर में भी मौजूद है, और पाकिस्तान में इस तब्दील होते हुए मराइल के साथ हमें जाना पड़ेगा। क्योंकि आज जो सेनेट में जो आज़ाद उम्मीदवार पैसे खर्च करके आए हैं, उसके ऊपर ये मैटर जो है सुप्रीम कोर्ट में चला गया है, ये मैटर मीडिया में चला गया है, इसका रोकथाम होगा। ये वो हालात हैं जिस पर कानून साजी होगी, ये वो हालात हैं जिस पर लोगों का राय लिया जाएगा। और आज के सोशल मीडिया के जदीद दौर में अगर हमारे दोस्त, अगर बलोच स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन के, मैं सुबह चेयरमैन वाहिद साहब से बात कर रहा था कि आप ये ज़रा बताते हैं कि सेक्रेटरी जनरल जितने भी वो भी आ जाते हैं, कि उसमें जितने भी कैबिनेट के अहदेदार हैं, लेकिन ये दो तीन दोस्तों ने ये प्रोग्राम ज़रा जल्दबाजी में किया है। बलोच स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन का जो कैप आएगा इस तरह के तो दसों हाल बढ़ जाएंगे, लेकिन ये थोड़ा शुरुआत है, जल्दी में हुआ है। मैं इल्तिमास करता हूँ कि बलोच स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन के दोस्त इसको बढ़ाएं, इसको आगे बढ़ाएं। मास्टर अब्दुल मजीद के नाम पे प्रोग्राम है, उसका एक मिसरा शेर पढ़ के, क्योंकि वो भी कौम परेस्त था, मैं अपना तकरीर ख़त्म करूँगा। उसका कहना यह है कि गुलजमीन ने पासबान गुरकानी अमरा बितगंत, गुलजमीन ने पासबान गुरकानी अमरा बितगंत, रस्तरानी आसरा गंजे वतन बन जा अबित। जीने का हक साम्राज्य ने छीन लिया, जीने का हक, काबिल एहतराम डॉक्टर अब्दुल्ला साहब, चेयरमैन मुहिम खान साहब, डॉक्टर कबूर खान साहब, स्टेज पे तशरीफ़ फरमा, बीएसओ के मौजूदा चेयरमैन गौराम असलम, चेयरमैन नज़ीर समेत मेरे तमाम कुलीग्स, दोस्त, बीएसओ के चेयरमैन हाल में तशरीफ़ फरमा, मेरे दोस्त, मेरे बहनें, आप तमाम दोस्तों का आना ये हमारे लिए एक बहुत बड़ा एजाज़ है। तमाम कमज़ोरियों के बावजूद हम इंतहाई नेक नियती से एक एफर्ट्स करके बीएसओ के तारीख में, बलूचिस्तान के तारीख में एक नए प्रैक्टिस के साथ नया एक रुझान डेवलप करके बलूचिस्तान और बलूचिस्तान के रहने वाले बासियों और बलूचिस्तान के दुश्मनों को एक बेहतर मैसेज देने की कोशिश की है। मुझे उम्मीद है आप तमाम दोस्तों के साथ और इस क़यादत के साथ कि हमने, जिस तरह मेरे दोस्त ने कहा कि हम अपने वसाइल, अपने मसाइल और अपने आप को बहुत से
दोस्तों की झोलियों में डाले, बहुत से दोस्तों के कदमों में डाले, वो हमें भेजते भी रहे और रोनते भी रहे। तो इन हालात, इन मामलात पे जब हम अपने दोस्तों को, जब हम अपने नौजवानों को और उनके मुश्किलात को देखते हैं, यकीनन ये सवाल उभरते हैं। मेरे जहन में मैं और चेयरमैन आसिफ मुहिद्दीन, चेयरमैन सईद अक्सर बेशतर इन मामलात पे या खैरजान के साथ हम डिस्कस करते हैं कि हमने किसी फ़र्द की खातिर सियासत नहीं की है। हम जब BSO में शामिल हुए एक सोच के साथ, यकीन जानिए आज भी हम उसी सोच के साथ हैं। ये नहीं है कि हमें किसी से नफरत है या हमें किसी से बहुत ज़्यादा प्यार है, बल्कि हम एक सोच के साथ है और इसी सोच के साथ रहना भी चाहते हैं। दरमियान में जो मामलात आए, मुश्किलात आए, यकीनन ये वक्त हालात के साथ तगय्युर और तब्दीली होते रहते हैं। हमने मुख्तसरन, मैं एक जायज़ा आपके सामने पेश करता हूँ कि आप खुद इस पे सोचें कि इस वक्त, एक ज़माने में हमें सिर्फ ये कहा जाता था कि आप जाहिल हो, आप अनपढ़ हो। जब हम पढ़ते हैं, जब हम कंपटीशन पे जाते हैं, फिर वहाँ रियासत किसको सपोर्ट कर रहा है? BMC का मौजूदा टेस्ट आपके सामने है। क्या आज बलूचिस्तान में 4,800 कैंडिडेट ये मुतालबा कर रहे हैं कि हमें मेरिट दे, आप हमें शफाफियत दे? आप घबराते हैं, आप हीले बहाने पे जाते हैं। इसी तरह डॉक्टर मालिक साहब ने NTS पे अनाउंस किया 5,000 पोस्टों के लिए, 97,000 कैंडिडेट मैदान में आए, 4,000 लोग अपॉइंट हुए, बाकी आज तक रहे। किसी को ये जहमत नहीं हुआ कि ये 97,000 लोग कौन हैं, उनको हम किस तरह इस माशरे के लिए कारामत बनाएं। आज बलूचिस्तान में 25,000 से 35,000 पोस्टें वैकेंट हैं, उनकी हर जगह मंडी लगी हुई है। हम ये कहते हैं ये एक फर्द की मसला नहीं है, ये कौम का मसला है। मेरे हाथ एक फाइल आया है, 2,72,00,00,000 रुपए एक बंदा टेंडर करता है, वो सब के सब फेक है। आप जुल्म करें, 17 ग्रेड का एक अफीसर 2,72,00,00,000 का फेक वो करता है, वो एक फर्द नहीं है, उसके पीछे एक बहुत बड़ा एक मशीनरी है। तो इस तरह की करप्शन, इस तरह की कमीशन और इस तरह की सियासत और इस तरह की रियासत में क्या होगा? सरजमीन बलोच का है, उसका सोना का भी कीमत नहीं है। उसका सरजमीन के, सरजमीन बलोच का है, उसको बेचने वाले और खरीदने वाले दोनों यहां के नहीं है। आप यकीन करें, क्वेटा से लेकर ग्वादर के साहिल, गड्डानी के समंदर तक एक इंच भी नहीं रह रहे। खुदा जाने किस किस कंपनी को किस किस नाम पे इन लोगों ने बेचा है। हमने तो कोई गुनाह नहीं किया, हमने तो पाकिस्तान के साथ कमिटमेंट किया है, हमने पाकिस्तान के क़यादत को सोने और चांदी में तोला, हमने चश्म रोशन दिल माश शाद के नारे भी लगाए, मगर हमारे साथ क्या हुआ? हमारे साथ क्या किए? हम पे क्या कुछ नहीं किए? इस सरजमीन के तमाम मामलात मसाइल पे एक जगह हमें बेचते तो मसला नहीं था, हमें पता नहीं कितने जगह और कहां कहां बेचे। हमने जो इस वक्त जो बैठे हैं, ये क़यादत जो बैठा है, अक्सर बेशतर दोस्त ये गिला शिकवा भी करते हैं, फ़लाना लायक है, फ़लाना ना लायक है, हम वो लोग हैं कि तमाम कमज़ोरियों के बावजूद हमने मसाइल पे कंप्रोमाइज़ नहीं किए, मामलात पे कंप्रोमाइज़ नहीं किए। हम जहाँ भी रहे इंतहाई कम आवाज़ के साथ भी अपने आवाज़ को बुलंद की है। हमने कभी ये परेशानी में नहीं मुबतला हुए कि हम कम हैं, हमने ये कहा कि जो सच है हम उसके साथ हैं।
आज भी बलूचिस्तान का जो सियासी मसला है, सियासी मामलात है, हम आज भी कहते हैं कि वो बंदूक के नोक पे कभी भी हल ना होंगे, न कोई हल कर सकता है, चाहे वो जितना आप अंदाजा लगाए। पिछले दिनों मैं चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का बयान पढ़ रहा था, मुझे बहुत ताज्जुब आया, क्या आप जाऊ में जाकर कैडेट कॉलेज 2 अरब का इफ्तिताह करते हो? अगर जाऊ के लोगों को इतना एक्सपोजर होता वो इस तरह रहते? आप अपने सिपाही को वहां अपने आदमियों को महफूज नहीं कर सकते हो, तो जो जिसका कीमती बच्चा है उसको आप महफूज करोगे? वो अपने बच्चे को आग में झोंकेगा? मतलब ये ऐसे सवालात हैं, ऐसे अहमकाना तजादात हैं, ऐसे मुश्किलात हैं। अगर आपको वाकई अवारान के लोगों से मोहब्बत है, मोहब्बत था या है, तो आप तमाम बलूचिस्तान में, इस वक्त बलूचिस्तान का जो एंडोमेंट फंड है वो 6 अरब है, आप उसको 50 अरब करते। आप अवारान के लिए एंडोमेंट फंड क्रिएट करके तमाम अवारान के बच्चों को, वो चाहे दुनिया के जिस कोने में जाए, वो फ्री ऑफ। आज एक गरीब आदमी का बेटा जो एक चपरास्ती है या देकान है या मजदूर है, उसके घर में 5 बच्चे, वो उनको खाना नहीं दे सकता है, इस महंगाई में उनको पढ़ाएगा किस तरह? तो बात ये है कि यहाँ कोई इन चीज़ों पर सोचता नहीं है, कोई इधर सबको फिक्र ये है कि मेरे लिए कहाँ से और किस तरह आ जाए, मैं क्या करूँ। हम ये कहते हैं कि ये सरजमीन, इनके मामलात, इनके मुश्किलात पे कल भी BSO ने सोचा, आज भी BSO की क़यादत को सोचना चाहिए, उनको ठंडे दिल के साथ। मेरे साथ इख्तिलाफ़ राय हो सकता है, चेयरमैन आसिफ के साथ इख्तिलाफ़ राय हो सकता है, मुहिद्दीन के साथ इख्तिलाफ़ राय से, असलम के साथ हो सकता है, अपना नज़ीर के साथ हो सकता है, डॉक्टर ही के साथ हो सकता है, मगर बलूचिस्तान के साथ किसी का इख्तिलाफ़ राय नहीं। बलूचिस्तान हम सब का घर है, हमारी पहचान है, हम इसी के बासी हैं, हमें अपना किरदार अदा करना होगा। आज बलूचिस्तान को हर एक जाकर उसका मालिक वारिस बन के, पता नहीं क्या से क्या सौदा लगा कर, किस तरह के ड्रामा करके वो किस तरह से हमारे लोगों के साथ खेल रहा है, इस ड्रामा को बंद होना चाहिए। इसके लिए संजीदगी के साथ, ये ज़रूरी नहीं है कि इस निश्चित में हम इसके मुतल्लिक फैसला करें, हम ये सोचें कि हमारे जो डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स में जो कुछ हो रहा है, आया वो सही है? जो हमारे दोस्त मुसल्ले जिद्दियत कर रहे हैं, आया वो सही है? आया वो काबिल इस्लाह नहीं है? उनको भी काबिल इस्लाह होना चाहिए, उनको भी अपने माजी के गलतियों पे सोचना चाहिए। और इसी तरह हम और हमारे सफ़ों में जो लोग हैं, जो हम जमहूरियत की वायवेला मचाते हैं, जमहूरियत ये है कि अहमद खान खिलजी जैसे लोग 3 सेनेटर का पैसा देकर सेनेटर मुंतखब होते हैं। अगर इस मुल्क में दोहरी शहरियत होगा, इंसाफ और का गला आप दबाओगे, तो उसका नतीजा यही होगा जो आज भुगत रहे हैं। कल तक आप अवारान को एक प्राइमरी स्कूल देने के लिए तैयार नहीं थे, आज आप 2 अरब का पैकेज भी दे रहे हो। कल बलूचिस्तान के MPA को 50 लाख रुपए आप रिलीज नहीं कर रहे थे, आज 50 करोड़ रुपए भी उसके झोली में डालते हो और उससे हिसाब भी नहीं लेते हो, कहते हो बस जाओ खाओ, सिर्फ मेरे साथ खड़े रहो। तो इस पे एस्टेब्लिशमेंट को भी सोचना चाहिए, उसको भी रीथिंक करना पड़ेगा, जिस तरह मुसल्ले जिद्दियत करने वालों को भी रीथिंक करना पड़ेगा, इसी तरह डेमोक्रेटिक जो पॉलिटिक्स का राग अला रहे इनको भी, और उनको भी करना पड़ेगा। अगर इस मुल्क को कायम दायम रखना है और इसमें जमहूरियत को फ़रोग देना है और जमहूरी तर्ज के साथ कौमों के वजूद और हैसियत को मनवाना चाहिए या तस्लीम करने का कोई सोच सकता है, तो उसको मिल बैठ कर सोचना होगा। ये बंदूक के नोक से दोनों को हमारी रिक्वेस्ट है कि आप
इसको कायम नहीं रख सकते हो, आप लोगों को खरीद नहीं सकते हो। आप लोगों को इधर एक क्लास डेवलप किया गया है, 15 से 20 लाख लोगों को स्टेट फंडिंग करके तनख्वाह देकर वो समझता है कि चोरों ठगों लुच्चों के जरिए मैं बलूचिस्तान को फतह करूंगा, ये उसकी भूल है, गलती है। बलोच माशरे में डाकू जानी चोर कातिल को हर एक पहचानता है और उसको सजा देने का, उसको समझने का अपना एक तरीकाकार है। हम ये कहते हैं कि बलोच को आप रिस्पेक्ट दोगे, उसकी हैसियत को तस्लीम करके बलोच के साथ बराबरी के बुनियाद पे। हमने तो जितने यहां हमारे वसाइल थे, सुई गैस को हमने आज देखा है, टोटल पाकिस्तान हमसे 50 साल पहले उससे रुशनास हुए, इस्तेफादा किए। बलूचिस्तान के सोना और चांदी को आज आप कहते हो कि चाइना के साथ मेरे समंदर से गहरे और हमालिया से ऊपर के रिश्ते, आपका और कोई रिश्ता नहीं है, सैंधक का रिश्ता है आपका। हम जानते हैं कल आपका मुखालिफ रूस था, आज आपका दिलदादा है। कल आप अमरीका के कंधे पे था, आज आप उसको लताड़ रहे हो। हम ये कहते हैं कि आप यकसानियत के साथ एक पॉलिसी बनाओ जो रियासत के लिए, अवाम के लिए और मईशत और माशरे के लिए यकसान काबिल कबूल हो। ना हम किराए के रियासत हैं, ना हम किराए के अवाम हैं। हम ये चाह रहे हैं कि हम एक अंदाजे से जो हमारे बुनियादी इंसानी हकूक है वो पायमाल ना हो। इस सरजमीन को किसी ने हमें तोहफे में नहीं दिए, इसके लिए हमने अपने बहनों को की इज्जत की भी कुर्बानी दी है, जान की दी है, माल की दी है। आज हमारे वो भाई करोड़ों में भी एक आदमी हम पैदा नहीं कर सकते हैं जो हमसे जुदा हुई है। वो हमारे हिस्से थे और हमारे हिस्से हैं, क्योंकि वो किसी जात के लिए किराए के सिपाही नहीं रहे, वो एक सोच के साथ हुए। उस सोच में तमाम कमजोरियां अपनी जगह पे, उसको हम एक्सेप्ट करते हैं। तरीकेकार पे हमें एक दूसरे का इख्तलाफ हो सकता है, जिद्दत पे इख्तलाफ नहीं है, मगर हम ये कहते हैं कि हम इस वक्त इस फ्रेमवर्क के तहत जमहूरियत और जमहूरी तर्ज सियासत, अगर जमहूरियत में खरीद फरोख्त और जमहूरियत में आपके MPA, आपके MNA, आपके सेनेटर, आपके तमाम चीजें पहले से सिलेक्ट है, तो ये जमहूरियत आपको मुबारक हो। ये जमहूरियत बलोच और बलूचिस्तान के लोगों का फिर नहीं है, ये आपका है। आप उनको हीरो भी बनाए, जीरो बनाए, वो आपका है। अगर आप पंजाब में जो जमहूरियत पे यकीन रखते हो, उसी जमहूरियत पे बलूचिस्तान में, बलूचिस्तान और बलोच के राय को आप कंसीडर करते हो, उस पे हम आपके साथ बात भी करते हैं, हम आपके साथ खड़े भी होते हैं। इन्हीं अल्फाज के साथ मेरे दोस्त बैठे हैं, तो मैं फिर दोबारा आप तमाम दोस्तों से माजरत चाहते हैं। हम चूंकि हमने जल्दी में बहुत से चीज़ें, बहुत से कमियां रह गए, हमने कहा कि तमाम दोस्तों ने ये समझा कि सिर्फ BSO के चेयरमैन आएंगे, तो बाकी दोस्तों पर अब कुछ गैप थे, वो दोस्तों ने जो तजवीज़ें दिए, हम उन तजवीज़ों को मद्देनज़र रखकर इस प्रोग्राम को, इस प्लेटफार्म को, इसको आगे बढ़ाएंगे। बेशक दोस्त अपने पार्टियों में जहां हैं, हम ये चाहते हैं कि जो एक नर्सरी है, एक आवाज़ है, उस आवाज़ को कायम दायम रहना चाहिए, उस आवाज़ को और उस सोच को रियासत और सियासत करने वाले लोगों के आंखों में आंख डाल के कहें कि इधर आप गलत हो, इसको हम मरने न दें। मेहरबानी। ने खिजा रसीदा है मुद्दत से गुलिस्तान बलोच, नवाए बुलबुलो नाला है नवा ख्वान बलोच, निगाह होज में पस्ती का मिट चुका एहसास, जमीन भी नजर आती है आसमान बलोच,
جمود ایسا کہ آثار زندگی مفقود، جہاں سے ہے نرالا مگر جہاں ہے بلوچ۔ خدا کے واسطے اے قوم اوش میں آ جا، خدا کے واسطے اے قوم اوش میں آ جا، دکھا دے دنیا کو کیسی ہے آن بان بلوچ۔ اس کے بعد میں دعوت دوں گا بی ایس او کے سابقہ چیئرمین، آج کے ہمارے اس پروگرام کے مہمان خاص ڈاکٹر کور خان بلوچ کو، یہ اسٹیج پہ آ کے اپنے خیالات کا اظہار کرے۔ ڈاکٹر کور خان بلوچ، روان کے قابل احترام دوستوں، ساتھیوں، خواتین و حضرات، دوستوں کی باتوں کو انڈورس کرتے ہوئے، ان کی باتوں کو مانتے ہوئے، میں کوشش کرتا ہوں کہ اپنی باتوں کو ایک الگ اینگل میں رکھوں، ایک الگ پہلو میں رکھوں۔ وہ بھی ایک پہلو ہے جو سوچا جا سکتا ہے، اس پہ غور کیا جا سکتا ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ میں چیئرمین واحد، آصف اور دوسرے منتظمین کو مبارکباد دیتا ہوں، ان کے ساتھ ہوں کہ یہ جو آئیڈیا انہوں نے ڈیولپ کیا، یہ بہترین آئیڈیا ہے، اس کو یہیں روکنا نہیں چاہیے، اور جن دوستوں نے یہ تجویز دی میں ان کے ساتھ ہوں کہ اس کو مزید ڈیولپ کرنا چاہیے، بلکہ اس کو ایک تھنک ٹینک کی شکل دینا چاہیے کہ وہ ہمارے پولیٹیشینس کو پالیسی دے دے، خود بھی پالیسی بنائے اور ہمارے سیاستدانوں کو پالیسی دے دے، ان کو ایجوکیٹ کرے، جیسے دوسرے دنیا میں ہوتے ہیں تھنک ٹینکس ہوتے ہیں جو گورنمنٹس کو، اسٹیٹس کو، پولیٹیشینس کو پالیسیاں مرتب کر کے دیتے ہیں۔ تو یہ اس کو ایک ایسا تھنک ٹینک کا رول ادا کرنا چاہیے، اور ہم کر سکتے ہیں، ہم یقین ہے کہ ہم اس رول کو کر سکتے ہیں، اور اس کو کنٹینیو کرنا چاہیے، بلکہ اس کو ایک منظم اور مضبوط بنیادوں پر ایک انسٹیٹیوشن کی شکل میں سامنے لانا چاہیے۔ پہلی بات تو یہ ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ آج ماسٹر عبد المجید قادری کی برسی کے حوالے سے تازہ ریفرنس ہے، اس کے ساتھ ساتھ دو اور ہمارے جدوجہد کرنے والے ہستیاں تھیں، ایک آسما جہانگیر اور دوسرا جام ساکی، ان دونوں کی جدوجہد کو بھی خراج تحسین یا خراج عقیدت پیش کرتا ہوں۔ چونکہ ماسٹر عبد المجید قادری کے حوالے سے پروگرام ہے، تھوڑا اس کا تعارف، وہ کیا تھا، کون تھا، کیسے ہوا، وہ تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ ہماری تقریروں میں اس کی اپنی شخصیت تو کم ہو گئی، کیا تھا، کہاں تھا، اس کی سلسلہ کیا تھا، وہ ہم نے اپنی تقریر میں اس طرح کی کہ وہ جس کے نام پر یہ پروگرام تھا وہ تو شاید گم ہو گئے کہیں پر۔ ماسٹر عبد المجید قادری، جس کے آبا و اجداد ایران کے دشتیاری ضلع میں، اس علاقے میں رہتے تھے، وہاں سے وہ مائگریٹ کر کے گوادر آئے تھے۔ 1937 میں وہ پیدا ہوئے، 37 میں ابتدائی تعلیم انہوں نے کراچی میں حاصل کی، پھر بعد میں وہ گوادر آ گئے تھے۔ 54 میں وہ گوادر آئے، 54 میں وہ گوادر آئے، اور انہوں نے جس اسکول میں پڑھا تعلیم حاصل کی، جب اس اسکول کو آئی کر دیا گیا، گرینڈ اس کو اوپر کیا گیا، تو اسی اسکول میں ٹیچر لگ گیا، ظاہر غریب لوگ تھے تو اسی اسکول میں وہ ٹیچر ہو گیا۔ 64 اور 65 60s کے دوران بلوچستان کی سیاست میں کچھ اصلاحی تحریکیں شروع ہوئیں، کچھ ایسی تحریکیں جسے ہم آج سوچ رہے ہیں، اس قسم کی تحریکیں شروع ہوئیں جس میں انجمن اصلاح بلوچستان بھی شامل ہے۔ تو وہ انجمن اصلاح بلوچستان کا ایکٹیوسٹ رکن تھا، سرگرم رکن تھا، یعنی بلوچوں کی اصلاح کرنے کی، ایک 62 میں، یہ شعر آپ لکھ رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، یہ 62 میں اس نے لکھا تھا، 62 میں اس نے شعر لکھا تھا۔ 69 کی بلوچ اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن کی کنونشن میں، 69 کے کنونشن میں یہ شعر بلوچی دیوان زمانے میں ہوتے تھے، شاید ابھی بھی ہوں، جب کنونشن ہوتے تھے تو بند اجلاس اور اوپن اجلاس کے ساتھ ساتھ ایک کلچر پروگرام ہوتا تھا جس کا نام تھا بلوچی دیوان۔ تو اس شعر کو پہلی دفعہ 69 میں بلوچ اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن کے کنونشن میں، اس کے ثقافتی پروگرام بلوچ دیوان میں گایا گیا۔ بیسیکلی یہ شعر قومی ترانہ نہیں ہے، جس کو بعد میں ہم ترانہ
मुराब कर गए इसको। बेसिकली ये बलूच की कैरेक्टराइजेशन है, एक लोरी है, एक तारीफ है बलूच की, एक लोरी है, जैसे माँ अपने बच्चे को लोरी देते हैं, बेसिकली ये एक लोरी है। ये बलूच की कैरेक्टराइजेशन है कि बलूच क्या होता है, बहादुर होता है, गैरतमंद होता है, बहनों की शरीक होता है, माँ का चामक होता है। ये बलूच की कैरेक्टराइजेशन है कि बलूच को इस तरह होना चाहिए, उसको गैरतमंद होना चाहिए, उसको गरीबों की मदद करना चाहिए, वो बहादुर होता है, वो मतलब ये बलूच की कैरेक्टराइजेशन है। बलूच को इस तरह इस करेक्टर का होना चाहिए, ये बेसिकली एक लोरी है, एक तारीफ है बलूच को करेक्टराइज करने का। बाद में इसको कौमी तराने के क्षेत्र में अडाप्ट किया गया और ले लिया और मशहूर हो गया, अभी भी आज तक भी है। 68 के करीब वो बस्कत चले गए। बस्कत में आर्मी में उनको सिविलियन, आर्मी का एक सिविलियन पोर्शन भी होता है, तमाम आर्मीज का एक सिविलियन पोर्शन भी होता है जिसमें पढ़ाते हैं, क्लर्क का काम भी करते हैं, टीचर भी होते हैं। तो वो मस्कत आर्मी के सिविलियन सेक्टर में एज ए टीचर लिया गया कि वो वहाँ पर बलूची, अरबी, अंग्रेज़ी जो भी उसको दिया गया हो वहाँ पढ़ाए। ये उसकी मुख्तसर तारीफ थी। पहली किताब उसकी आई थी 1988 में, बांदाज, क्या नोकिम बांदाज, नोकिम बांदाज के नाम। और लास्ट किताब उसकी जनवरी 2017 में आई थी कि महरंगे शराफ खाना, वो मुस्तकबिल का था जो फर्स्ट किताब आई थी, उसके कोई 19 किताबें लिखी थी शायरी के लच्चे, कोई 19 किताबें लिखी। ये तो उसकी थोड़ा मुख्तसर तारीफ हो गया। दोस्तों साथियों, अब देखने ये है कि मैं जो अपनी बातों को रखता हूँ वो थोड़ा सा उनको कर देता हूँ। मैंने एक किताब पढ़ा था, वो किताब मुझे, मैं थोड़ा सा इंस्पायर हो गया, उसके कुछ इंस्पायरेशन मैं आपसे शेयर करता हूँ और अपनी बातों को उसी एंगल में रखता हूँ। उस किताब का नाम था वाई नेशन फेल, कौमें नाकाम क्यों होती हैं। उस किताब में जो मुझे जिस चीज़ ने इंस्पायर किया वो मैं समझता हूँ कि आज उसकी ज़रूरत है हमारा, जो जो हम उसको अपने आप को रिथिंक कर रहे हैं, रिविजिट कर रहे हैं अपने आप को, वो करना भी चाहिए। क्योंकि मैं जानता हूँ कि नॉस्टैल्जिया एक चीज़ होता है कि हम कहते हैं कि पुराना दौर अच्छा था, हर कोई किताब आप अपने वालदेन से पूछें कहते हैं हमारा पुराना दौर बहुत अच्छा था, मेरे बच्चे मुझसे पूछते थे हमारा बहुत अच्छा दौर था। तो ये एक नॉस्टैल्जिक प्रोसेस होता है इंसान में, वो तो होता है एक नॉस्टैल्जिक प्रोसेस, लेकिन इसके बावजूद वो ये था कि टू रेज द क्वेश्चन, सवाल करो, हमने अपने सोसाइटी में राइट फ्रॉम सेवेंटी सवाल को मार दिया है। स्कूलों में सवाल करने की इजाज़त नहीं है, अगर स्टूडेंट सवाल करे तो टीचर कहता चुप कर बैठो, उस्ताद मैं हूँ या आप मुझसे ज़्यादा जानते हैं। तो लिहाजा सवाल का घला घोंटा गया है। इस बीमारी को ख़त्म करने के लिए टू रेज द क्वेश्चन, मेरी रिक्वेस्ट है, मेरी गुजारिश है, इस सोसाइटी की ज़रूरत है, आप जहाँ बैठे हैं, जिस अदारे में बैठे हैं, जिस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर बैठे हैं, आप क्वेश्चन को रेज करें, टू रेज द क्वेश्चन, ये आपकी पहली ज़रूरत है। आप वाकई आप रिथिंक करना चाहते हैं, आपका करियर बहुत अच्छा होगा, मेरा दोस्त होगा, मेरा साथी होगा, लेकिन उसे सवाल ज़रूर करें, टू रेज द क्वेश्चन कि मैं आपको वोट देता हूँ तो मेरा राइट क्या है। आप अपने हुकूमत से सवाल करें कि आई पे द टैक्स एंड वेयर माई बेनिफिट्स, मैं टैक्स पे करता हूँ तो मेरा फ़ायदा कहाँ है। आप अपने बैंकर से सवाल करें कि मैं अपने पैसे डिपॉजिट करता हूँ तो मेरा बेनिफिट क्या है। आप अपने टीचर से सवाल करें कि जो आप पढ़ा रहे हैं उसकी अफादियत क्या है। टू रेज द क्वेश्चन, ये ज़रूरी है। दूसरा है टू थिंक क्रिटिकली, एक तनकीदी प्रस्पेक्टिव से देखें चीज़ों को, एक तनकीदी प्रस्पेक्टिव में देखें, ठीक है ये बहुत सारी चीज़ें अच्छी हैं लेकिन इसका ये एंगल भी है, इसको भी देखें। आप बहुत अच्छे आदमी हैं, बलूच बहुत बहादुर कौम है, मेहमान नवाज भी है, गैरतमंद भी है, ये सारी जो तारीफ़ी है आप करते हैं एक पॉजिटिव नरेटिव में,
ठीक है, बहुत ज़बरदस्त, अच्छी बात है, करना भी चाहिए, लेकिन थोड़ा सा क्रिटिकली देखें, क्रिटिकली देखें, थोड़ा सा उसको क्रिटिकल देखें कि बलोच साहब ने क्या किया। इतने बलोच साहबान ने, उन्होंने एक यूनिवर्सिटी बनाई जबकि सिर्फ कराची शहर में प्राइवेट लोगों ने, फिलान्थ्रोपिस्ट ने, पैसा वालों ने दर्जन यूनिवर्सिटियां बनाई। एक मेडिकल कॉलेज आपके पैसा वालों ने बनाया, इससे कमी तो नहीं है, अरबों की जमीन है, अरबों की जायदाद है, नवाब हैं, सरदार हैं, पैसा वाले हैं, ड्रग माफिया हैं, बहुत सारी चीजें हैं। एक मेडिकल कॉलेज बनाया नहीं, जबकि सिर्फ कारण तौर पे जो अख्तियार वो आपस में मिलकर बाहमी मशावरत से, बाहमी रजामंदी से जो अख्तियार वफाक को दे वो अख्तियार उसका होता है। ये तमाम वकुला जैसे लोग ने, ये रजा रबानी था, एतजाज अहसन था, ये बड़े बड़े वकुला थे, उनका वफाक का तो यही तसव्वुर है, हकीकी वफाक का। अब बात ये है कि एक बात जो जो मुस्बत मुझे नज़र आ रहा है, मैं आपके सामने भी उसको रखता हूँ कि पूरे 70 साल तारीख में पंजाब से एक अभी एक आवाज़ जो है वो सेवलियन बालन की उठी है, वो मुस्लिम लीग की क्यादत कर रही है, वो मुस्लिम लीग की क्यादत से एक बात आई है नवाज शरीफ की क्यादत में कि भाई सेवलियन हर हाल में हम सेवलियन बालदस चाहते हैं और वोट के तकद्दस को हर हाल में बहाल करेंगे। और ये जो वोट के तकद्दस को ठुटे मारकर जो है पार्लियामेंट को रबर स्टैंप बनाते हैं, इनके सामने नहीं झुकेंगे, ये मुस्बत बात है, ये मुस्बत बात है, हम इसको हम ऐसे बात का, ऐसे सोच का भरपूर साथ देंगे। जो यहाँ आवाम की बालदस्ती की बात करें, यहाँ तीन बड़े अहम सवाल हैं मेरे मोजस भाइयों बहनों, एक जमहूरी सवाल है, दूसरा कौमी सवाल है, जिसका कौमी जमहूरी सवाल का बलोचिस्तान सिंध पंजाब खैबर पख्तूनख्वा सिरा की सबसे उसका ताल्लुक है जमहूरी सवाल का, कौमी सवाल का ताल्लुक महकूम कौमी से, बलोच सिंधी पख्तून सिरा की। हम कहते हैं भाई चलो पंजाब से अगर ये बात उठती है, एक सवाल भी अगर हल हो जाता है पंजाब के लीडरशिप की तरफ से, पंजाब की क्यादत की तरफ से, तो बाकी दो सवाल कौमी सवाल और इकसादी माशी ना हमारी, जिसको हम मजलूम तबकात की बात करते हैं, तो फिर बात कौमी सवाल और मजलूम तबकात की बात या मेरे के आवाम की बात, वो हम महकूम कौम में मिलकर और मजलूम तबकात के साथ मिलकर उस जद्दोजहद को आगे बढ़ाएंगे। इसलिए हमें ये जो सारा साजिश बलोचिस्तान में हो रहा है, ये जो हम लोग ने सेंट में मंडी लगी हुई थे, मंडी लगी हुई थी, इस मंडी का भी मकसद यही था कि ऐसे ऐसे लोग सेंट में जाएँ जो जमहूरियत का साथ देने वालों का साथ न दें बल्कि जो गैर जमहूरी कुव्वतें हैं उनका साथ दें। तो ये हमें तवक्को है, उम्मीद है कि ये जो 12 तारीख को सदन में चेयरमैन का जो इंतखाब होगा, इसमें जमहूरी कुव्वतों को फतह नसीब होगी और ये जो गैर जमहूरी कुव्वतें हैं अगर यहाँ ये शिकस्त गा जाते हैं तो फिर इसके तमाम तदबीरें नाकाम हो जाएंगी। क्योंकि जब भी किसी जद्दोजहद का आगाज़ पंजाब से होता है तो वो जद्दोजहद को वो उसकी बड़ी अहमियत होती है, क्योंकि एक तो वो हुक्मरान कौम है, दूसरा वो हुक्मरान कुव्वत है। फर्स्ट पहली दफ़ा है कि एस्टेब्लिशमेंट या सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट और पंजाब के क्यादत या पंजाब के आवाम के दरमियान वो जो है वाज़े इख्तलाफ कहें, वाज़े लकीर बन गई है। तो ये मैं समझता हूँ ये महकूम कौमों के, मजलूम आवाम के, मजलूम तबकात के हक़ में जाती, जमहूरी कल्चर, हकीकी जमहूरी कल्चर जैसे मैंने अर्ज किया कि वो हम सब के मफाद में है। अगर आज इस पाकिस्तान में जमहूरी कल्चर होता तो हमारे जो दोस्त लापता हो गए हैं, मसूदा लाशें मिल रही हैं, हर तरह तरह ये चेक पोस्टें हमारे ऊपर मुसलत हैं, कोयटा से कराची तक जो है 20 चेक पोस्ट, कोयटा से योग और इस्लामाबाद तक आपको ऐसे चेक पोस्ट, कोयटा से कराची चेक पोस्ट, कोयटा से नसीराबाद जाफराबाद, कोयटा से लोनलाई डेरा गाजीगंज चेक पोस्ट, इन जगह जगह हमें हमारी तजील होती है। फिर जमहूरी कल्चर में ये नहीं होगा, फिर अदलिया आज़ाद होगी, अदलिया बाख्तियार होगी, पार्लियामेंट सावरन होगा, अवाम के मुंतखब जो कौमी सूबाई असम्बलियाँ हैं वो ताकतवर होंगे और इंतखाबात जो है वो आज़ाद, शफाफ, गैर जानबदार होंगे। ये जो मरहला इस वक्त
चल रहा है पाकिस्तान, ये जो स्टेज मौजूद है, मैं समझता हूँ इस मरले पर तमाम सियासी कुव्वतों को और उन तमाम कॉम्प्रेस कुव्वतों को, जमहूरी सोच रखने वाले कुव्वतों को इस भरपूर जदोजहद में जमहूरी कुव्वतों का साथ देना चाहिए, जिसमें मियां नवाज शरीफ क़यादत कर रहा है और उस दूसरी तरफ से गैर जमहूरी कुव्वतें हैं जो मौका परस्ती का शिकार हैं, ठगी का शिकार हैं और चोर दरवाजे से वज़ीर आज़म बनना चाहते हैं, चोर दरवाजे से अपनी माल बड़ी चोरी का उसका हिफाजत करना चाहते हैं। तो उनका शिकस्त होगी, यकीनन उनकी शिकस्त होगी, लेकिन इसमें हमें भी अपना शौरी रोल अदा करना चाहिए। बलूचिस्तान वैसे भी ये तीनों सवाल के बारे में बलूचिस्तान का तारीखी रोल रहा है, हरावर दस्ते का रोल रहा है, हमारे नौजवानों की कुर्बानियां हैं, यशो के नौजवानों की कुर्बानियां हैं, हमारे मजलूम आवाम की कुर्बानियां हैं, हमारे कौन दोस्त वतन दोस्त जो आवाम है, क़यादत है, उनकी कुर्बानियाँ हैं। तो हम समझते हैं कि ये शमा जो चल रहा है, ये शमा जो रोशन है, हम इसको मज़ीद रोशन करें ताकि हमेशा के लिए गैर जमहूरी कुव्वतों का और जिनकी क़यादत सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट कर रही है उनका बालत हमेशा के लिए ख़त्म हो जाए। इसमें हमें थोड़ी बहुत जो है रिलीफ मिलेगी, थोड़ी हमें ये इतनी आज़ादी मिलेगी, कम अज़ कम हमें कोई कान से पकड़ भेड़ बकरी की तरह 100-100 दिन 50-50 दिन ये जो है सिलसिला ख़त्म हो सकता है। और ये जो नैब का रोल है ये भी मनफी रोल है, ये भी इंतकामी हिसाब से इस्तेमाल हो रहा है। अब देखो ना पाना में 450 लोग हैं, सिर्फ एक नवाज शरीफ का मसला पेश है, वो 450 हैं तो उनको भी लाओ ना। अच्छा आप दूसरी जगह पिक एंड चूज है, सेलेक्टिव है, जो लकीर के उस तरफ हो यानी प्रो एस्टेब्लिशमेंट हो वो साफ़ सुथरा है, वो वल्यूला है, उसको उसे जो भी लूटा है वो ठीक लूटा है। तो बाकी में मैं फिर से बातें मेरी भी थोड़ी बहुत ज़्यादा कि मैं माफ़ी चाहता हूँ, मगर मेरा ये फ़र्ज़ है कि मैं अपनी दिली जज्बात आप तक पहुँचाऊँ। और मैं देखिए एक बात हम सब याद रखें कि ये बलूचिस्तान जो है ये हमें कोई किसी ने खैरात पर नहीं दिया है, किसी मेरे साथी ने बहुत, ये हमने हमारे आबा अजदाद ने कुर्बानियों से इस सरजमीन का दफा किया है और हमें भी अहद करना चाहिए कि हम आबा अजदाद की तारीख का और उनके वो जो है कुर्बानियों का कदर करते हुए इस सरजमीन का दफा करें। तो मैं समझता हूँ ये नामुमकिन नहीं है, मुमकिन है। आज के दौर में आपको वैसे भी आप समझते हैं कि यहाँ ग्रेट गेम चल रहा है और ग्रेट गेम में न सिर्फ आलमी कुव्वतें हैं, इलाकाई कुव्वतें भी शामिल हैं। ये सीपैक आसान नहीं है, ये इस तरह जैसे ये बता रहे हैं ना, ये हलवा नहीं है, ये कोई ऐसी आसान चीज़ नहीं है, ग्वादर कोई इसको हड़प करे। बहरहाल जो हम धरती के मालिक हैं हमें भी तो आवाज़ तो उठाना चाहिए, हमें भी हिम्मत करना चाहिए, हमें भी मुतहद होना चाहिए, हमें भी मुनज़्ज़म तरीके से अपने सरजमी का दफा करना चाहिए, हमारे ऊपर भी जिम्मेदारी है ना। अगर आलमी सतह पर ग्रेट गेम हो रहा है तो और हम भी अपना रोल अदा करें ना, या नहीं करें या सोए रहें, हमें भी अपना रोल अदा करना चाहिए, हमें भी बहादुरी का मुजाहरा करना चाहिए, हमें भी अपने आवाम में हर जगह वो बलोची में कहते हैं कुंड कुछ हरिंदा बोले मखलूगर सरपंच करे, बाबा मैं बच्चे नहीं दे ब्याह में पूरी हिफाजत करूँ, ये मैं मास है, मास है, इस बात का ख्याल रखो, मास कैसे मास है, माती वतन माँ उसी नहीं, माँ पड़ोसी ही मास माती वतन, तो माती वतन है अगर माँ को हिफाजत करूँ तो मिख्याला बास खूबसूरती भाई बस बस तक चिट मिल जाए बस समझू सर। तो मैं आखिर माँ आप सबसे एक ही गुजारिश है कि बस अपने सरजमीन का कदर करो और ये जो मौजूदा कट है इसको बामकसद होना चाहिए। मैं सिर्फ ये अर्ज करूँगा कि एक 7 रुकनी या 9 रुकनी एक राबता कमेटी बनाए और फिर उसका दायरा अब तो चेयरमैन तक आपने रखा, फिर वो मुखलिस कारकुनों का, दानिशरों का, अहले कलम का, उन सबको, लेकिन ये काम राबता कमेटी करेगी, राबता कमेटी होगा क्योंकि एक मुनज़्ज़म शक्ल हो ताकि सब तक हमारी बात जाए, वो बलूचिस्तान के कोने कोने तक ये बात हमारी आवाज़ पहुँचे। मैं आप सबका मशहूर हूँ, मुंतज़मीन का मशहूर हूँ आप सबका, बाकी हकीकत है आपने बड़ा हिम्मत किया 4-5 घंटे और आप सबकी हमारी बातें सुन रहे हैं, मेहरबान बहुत मेहरबान। ये थे हमारे आज के इस प्रोग्राम के सदर डॉक्टर अब्दुल्ला बलोच साहब। इसके बाद बलोच स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन के मौजूदा उस साहब का जो केडर यहाँ मौजूद हैं उन सब से
शहीद फैसल जान मेंगल की अहलिया का एक सवाल। हम सवाल के लिए दावत देंगे सईदा गोदी सईदा बलोच को कि माइक पे आके अपने सवाल। बहुत बहुत शुक्रिया। दो में तो अवार के स्टेज अतुलों का हर ख्वाजे बिरावन को मर एक बलोची दोनों बार कुलम मुस्त 25 साल मुस्तराखती थे ना बावन दू यलकुट असे जलसे से टेनाट अमो वक्त मेरा गुत खनाट है नो मेरा गुत खनाट तो बाज अफसोस मस करें बाज खुशी मस सका अगर ऐ साहब ना है नो मसड मस सका कन तो नवार बाज खुशी मस सका अगर मंजूर जान ना उराई मस सका बाज खुशी मस सका चेयरमैन आसिफ नहीं उड़े नो कन तो जुंडोक मस सका। इरट चमी को कना इंट्रोडक्शन ऐसे शहीद असे नौराई ना ऐसी अतट करी फखरट दा पावा कि कना अरेख तेना जाने तेस लेकिन आखिर इसका तेना कसर है तेना कौल है तेना फिक्र लेता हूँ और दागड़ा गा था तांकि जिंदा उठ ई और कना सुनाक फख्र करो असे चुनको सवाल असस खुले बिनिंगम पद असे चुनको पोलिटिकल एक्टिविस्ट ना ऐसिया तट असे न्याड़ी से ना ऐसिया तटे और स्पेशली असे बलोच ना ऐसिया तटी तेना दा ख्वाजा गा तेना रिफिंग ख्वावा सॉरी दारम मुस्त कुल मुस्त मोहिम खान साहब बरा वक्त पारे कि नन गैर फितरी इलाक ना खिलाफ उठ तो ई हम दा पावा कि दा स्टेज असलिंगम पद मन के कने मुस्त गिड़ा स्वाजा दा ईद करे नो सॉरी अल्लाह वटा तो दा मॉर्निंग अजम्मा रत इट सलिंग तो नावार दा इख्तिलाफ कनिंग दा पानिंग दा हम एनो जावो न स्वाइक और ई सिर्फ अंदाज़े जुमला ने ऐसी अदर दा पावा कि कना हम और तो इंडोर्स केवा कि ई हम दा खैर फितरी इलाक ना खिलाफ उठ अराड़ी के कने बशखेंगा ईरान अफगानिस्तान और बलूचिस्तान और ओड़म पद मजीद सिंध और पंजाब असे चुनको सवाल असस कना दाड़ी तूलो का सीनियर तरीनेंगा जूनियर तरीनेंगा और मौजूदा सियासत दी अवाले ठी सलो किंगा रायबर अतियान लीडर अतियान असे लीडर असे कौमी एसाब ठी राशोन मरो तारीख देना एसाब अलेक और बास जवानी का अलेख देर अंत करे अंत जवानी अंत खराबी उबरों का वक्त शायद नन हमेशा पारे नंबरों का वक्त इंतजार के भले अरा वड़ छे ना नैनो ते ना छुना ते हृदय फिंग उनका ने उम्मीद के कना हिसाब है कना छुना कना जिंद ठिया लेख और दा हिसाब है कना अर लीडर है तेरो तम में के अरा वक्त वो अमर तेना दरोग अतिट कने रेफे ने अमर तेना तकरीर अतिट ये कने छप कसर शांति सुने ऐनो हम तकरीर बाजवान करनेगा दरो ना बाज के सब इन्हें फिंगा दुन मस लेकिन ये ऐनो अरिफेवा कि सीपे कसे जॉइंट असे और कि नया नया स्टेज स्ट्रैटेजी अंते ओदे तोरे सनी अमर असे मुट्टी बलोच क्योंट इन्हें ने तो खाने दो गल असरे ने टेक्निकल अरे और ना ही ना प्लानिंग अरे नी करोस तो अंत करोस बरो का दे नी इरा करो डरा के नुम दास रेफरेंस थे सुरे ते नट के बरो का वक्त आ नी हमो चाइनीज अतिट गुम मरोस ऐनो अंदुं के माई कुलाची ने सिया तटी ले आ रही थी असे चुम को बलोच कम्युनिटी स्टूडो के पकाना दे ना मंदुन मरोन ऐनो ना तैयारी अंते ओ ना वाले थी कसम ओ ले आ जटे असे प्रॉपर फ्यूचर स्ट्रैटेजिक ना वाले ठीत करता कना सवाल अंदाज सका कना उम्मीद है नो अंदाज सका केरा वक्त ई बरोट कना पीरेंगा के तेना उम्र तिसुर कना वरनाक ऐनो हम कि खलिंगिंगो शहीद मनिंग ठियो सही जा न सूरत अटी गायब मरसाओ द कुल न सूरत अट नन कुल द खाना कि नने राशो नगर कस्से पाना तो नने रा हम शानित सिर्फ दाड़ी तकरीर करने चार चाप खलिंग अगर दागड़ाए ख्वारे तो नन्नो में माजरत खाना दास मजीद कम अज कम खना औलाद ऊँचा पते खल पर हुए दाड़ी ईद करने का यूथ डेवलपमेंट ना दाड़ी ईद मस पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन ना पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन ना जिया अंदा स्टेज अतूलों का ख्वाजा का खने बशखा दड़ा मजीद दड़ा मजीद दड़ा ये तफसील अठी नहीं ख्वा पारा द तेनर तेना जिंजे का त्योरे के दा तेटी अखस तेना ही लो में लट खलो का मत सुनो ईदा तफसील अट यसुल इम्परा के कना शहीद मरो का तेटी अखस शहीद अक बलोश न दुआ खलिंगा कम अज कम कने फखरे का नारे गए रियासत खल कने दापा के आए लुमांत पारो के आए न खलो का मारे बलोच अस खल वो बदवाए तो है अरा वक्त तो देर बदवाए तो है वापस ऐसे बलोच लुमे कि दर नाम हो रहा हो शिंगे अंदुम कि निकना हो रहा है उशास अरा वक्त इसका नन खंदे देना बंद करो न अरा वक्त इसका दा चापक मरोर अरा वक्त इसका दा द्रोग इंगा नारा वक मरोर खने दा पानेंगे कि पार्लियामेंट ना खिलाफ माफ़ी अफट पार्लियामेंट ना खिलाफ
I fully strongly endorsed it. لیکن کنے دا پا پارلیمنٹ ہم واپس برو کرا بلوچ ہے نو بلوچ نے سی اتڑی واپس بس سنے کہ ایز بلوچ لمئی ہو دے ان کے کہ ہاں کنا دا مارے نا واپس اسے بلوچ نے سی اتڑی واپس بس سنے اسے مثال سوید وہ اسے ٹس تو مرو انم تو اسے پنس مرے کہ وہ آخر اس کا اسے بلوچ نے سی اتڑی سلیس چاہے وہ اختر جان نہ صورت اٹھی مرے کہ وہ چاغی یوشا یا ڈاکٹر مالک نہ صورت اٹھی مرے کہ ہر موقع کا گوادر اٹھی سلیس یا کچھول نہ صورت اٹھی بغل کشی کرے ارا وقت اس کا دروخ تڑورے ارا وقت اس کا ریف ہو رہے کنے اور اندھا ریفنگ نہ وجہ نیتے نہ نیاڑیے بند کرے نس غلام مننگ شرم صف لیکن غلامی یہ تے نہ پھو نہ مننگ دا شرم سے اے نو نہ 50% ان زیادہ آبادی نیاڑی اوراٹھی بند کرے نس تا صرف دا خوف ان کے کل نمس تو پیش تما نازن چکے لے کہ دا خسیال خواجہ کنے پاک نیند کرے خدمت نہ ہی کرے اسے باو نہ ایسی اٹھی لم نہ ایسی اٹھی ارغ نہ ایسی اٹھی کنے شانت کہ نہ پروڈکشن بھی سونا والے ٹی انتے شہید اگر تے سنوس کنے کنے فخری یتا او ڈغار کے نانو اور کم منانو دان زیادہ کائک دا وقت مرف کہ سنکیاں نہ وڑ چائنا نے تو کھروئے اور مرے اے وقت مرف کہ فلسطین نہ صورت اٹی کنا گوت کنا عزت اسے ایف سی نہ سپاہی سینا تمو کو بندہ سینا دوٹھی مروئے بلے کنے دا پانیں گے کہ کنا خواجہ نہ اسٹریٹجی انتے کنا نے آڑی کو لنن تو سونے بھی اسو کے جھنڈا مغانے کنا نے آڑی قربانی تے سونے کنے دا پانیں گے کہ وہ قربانی تا کنا پدنت ایتے نارے گے تے سوٹ تے نہ چھنا تا باوے تے سوٹ خوشی تے اے نو فخر کے وا کنے چھ افسوس اب نئے افسوس کرے نوٹ نئے افسوس کے وا ہاں البتہ نما کھر دا افسوس ارے کنے بعض افسوس ہے کنے اے نو دا امید تو اوار بسٹ شامل مسٹ کہ شاید گلوبلائزیشن نا ارا دائرہ نن خلیسا اننگٹیوں شاید کو مرین کہ گلوبلائزیشن پاران تے گلوبلائزیشن اگر بلیسنگ اسے تو امور تو نوار اسے باز بلو خطرناک صورت اسے نیانت کننگٹی اس کنا اولادی ارا ڈولٹی تعلیم اتنگٹی اس کے او دے فیس کے کنا جند نہ کیڈر شام نہ پنج بجام پدرا وقت نہ شیڈ گم مریک تو کنا اولادی ان بچی فوئے کنا عزت کی انتیت کروئے اینو نہ پورا بکران بیلٹ انکلوڈنگ نوش کے کیراڑے داس ہزاران زیادہ مارک ہیروئے نو شراب نہ نشے ڈے گھر کو انت کرے رے پولیٹیکل ویژن نہیں تے کہہ رہے ارا سے ویژن پولیٹیکل اسٹریٹجی نہ کہہ رہے ارا سے اسٹریٹجی ای اسٹریٹجی اتے وہی ویژن اتے واری چاپ خالی وار چھپ کے نما ہمیشہ نما خواہش اندام سنے پروگرام نما باز جوانس باز خوشی مس کے داخ وقت ہم پد نم کل کے اراڑے تین تو دستو گرے بانا سورے اسے جاگا زنڈا رے امید اندا دے کہ مزید ہم زنڈو رے لیکن خدا را دا سدا دروغ تین کا شب پہ نچ کپنے کپے رے بس نما سرکار زورے ایف سی ارے توفا کا گو اور یہ خواستم کپا رہا کہ نم مونر تسل بو صرف سائڈ اما بو بس دانا زیادہ اچنا اسے لمحے سے نئے سیا تٹی دو تفوک نمے پانی گٹ پہ نچ کننگ کا پیرے کسر لے بو اور صرف کسر یا موتے کے لے بو کہ وہ صرف عید مفس نارا مفس مہربانی خواجہ آسو جان پائے سوال کنا سوال نمائی اسٹریٹجی ہے کہ وہ ہمیشہ مسنگ ہے ہمیشہ گمگار ہے اور داسم گمگار ہے سوال جواب تو بده سر سٹریٹیجی چھ می چھ او کے وقت ہے گلوبلائزیشن فیس کرن کے واسطے بیسٹ میڈم سیدہ عباس خوبصورت ہے سوال کو میرے خیال میں اردو میں بات کروں بہتر رہے گا پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم پہلی بات تو یہ ہے کہ میڈم کے اس سوال سے زیادہ کمنٹس تھے بلکہ وہ آبزرویشن تھے کہ سی پیک کے حوالے سے یا مختلف چیزوں کے حوالے سے ہماری اسٹریٹجی کیا ہے چیئرمین
دست ہے گودی سیدہ بلوچ اخواز سے کہ تینا پرمغز سوال نہ جوابے بھی نہیں میڈم سیدہ کا سوال بڑا خوبصورت سوال تھا میرے نزدیک وہ سوال سے زیادہ ایک آبزرویشن تھی یہ کمنٹس تھی کہ آپ کا اسٹریٹجی کیا ہوگا ہمارا بلوچوں کا ایک مجموعی سوال ہے یہی چیز کو ڈھونڈنے کے لیے اس کو بنانے کے لیے تو ہم نے یہ قدم اٹھایا ہے کہ آئیں بیٹھیں ریوزٹ کریں کہ ہم نے 60 سال 70 سال جو اسٹریٹجی بنائی جو پالیسی بنائے ان کا رزلٹ کیا آیا اس کرٹیکل تھنکنگ کے حوالے سے یہ جو موو ہم نے کی ہے اس کی بنیاد یہی ہے کہ یہ ہم آئیں اور کرٹیکل تھنکنگ کریں ریوزٹ کریں اپنے آپ کو اپنے پالیسیوں کو اپنی سیاست کو کہ ہم سے کہاں کہاں غلطیاں ہوئیں اور کن کن کے تقدس کی بات کر رہا ہے سو ویری گڈ یہ آپ کو کرنا چاہیے آپ اپنے لیڈروں پارلیمنٹ لیڈروں کو کریں کہ میرا ووٹ کا تقدس کہاں ہے آپ ووٹ لینے آ جاتے ہیں ووٹ لے کے آپ 2 سال کے بعد جو ہے سوئٹزرلینڈ میں دبی میں اور ماسکو میں آپ کی کاروبار شروع کرتے ہیں کیوں میرے بچے یہاں تعلیم سے مر رہے ہیں آپ کا بچے سوئٹزرلینڈ میں پڑھ رہا ہے میرے پیسوں پر میرے ٹیکس کے پیسوں پر آپ نے کبھی پوچھا ہے آپ پوچھیں تو صحیح آئیے ایگزیکٹلی آئیے اسی لیے تو میں کہہ رہا ہوں کہ آپ میرے ساتھ اٹھے ہم جو اٹھ گئے ہم اٹھے کہ ہم ہمارے ساتھ اٹھے ہم جڑ گئے کہ بھائی کیا کر رہے ہو تم ایجوکیشن کو آپ دیکھیں کیا بیہودہ چیزیں آپ کریں ٹھیک ہے بھائی کیا ہے ٹیچر کو تو آپ حاضر نہیں کر سکے سارے ٹیچر آپ کے ورکر ہیں ٹھیک ہے نا تو بھائی تو میں کہہ رہا ہوں نا کہ آپ جب تک نہیں میں یہی کہہ رہا ہوں کہ آپ کا مستقبل آپ کی جدوجہد سے وابستہ ہے آپ کی علم سے وابستہ ہے آپ کی ٹیکنیک سے وابستہ ہے بالکل صحیح اگریڈ ریلیکس ہو جاتے بالکل صحیح کہہ رہے ہیں ہاں یہی تو میں کہہ رہا ہوں تو وہی تو ہم کہہ رہے یں نا میڈم یہی تو کہہ رہے اٹھو نہیں وہ نہیں کریں گے آپ کو ہمیں اٹھنا ہوگا وہ نہیں کریں گے مجھ سے نہیں کر رہے ہیں آپ مجھ سے نہیں کریں ان سے کریں مجھ سے نہیں کریں وہاں سے کریں سر تھینک یو سوال بہت ہو جائیں گے نا دافتا سے گروپ فوٹو اس یادگاری والے Thank you.